ਹੁਣ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸ਼ੁਕੀਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਰਾਗੀ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਨ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਕੇ ਪਾਵਨ ਦਰਬਾਰਾਂ ਅੰਦਰ ਤਿੰਨਾਂ ਪਾਸੋਂ ਆਪਾਂ ਭਰਪੂਰ ਲਾਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸੰਗਤ ਜੀ ਨੂੰ ਵੈਸੇ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਸਥਾਨਾਂ 'ਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਮਾਗਮ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬੈਠਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸੇਵਾਦਾਰ ਆਪ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ ਆਪ ਜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਨੀ ਔਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਿਲ ਬੈਠ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਜਪਣਾ ਔਰ ਭਾਵਾਂ ਕਿ ਉਸ ਦਿਨ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦੀਵਾਨ ਟੋਡਰ ਮੱਲ ਜੀਆਂ ਨੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਸਥਾਨਾਂ 'ਤੇ ਹੱਥੀ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਕਰੁਣਾਮਈ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਵਾਪਰਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਤਾਂ ਉਸ ਦਿਨ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਸਰੀਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਕੇ ਲਾਲਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਪਰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਇਹ ਗੱਲ ਉਸ ਵਕਤ ਸੋਚਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਗਏ ਅਸੀਂ ਹਰਾ ਦਿੱਤਾ ਪਰ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਕੇ ਅਸਥਾਨਾਂ 'ਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਭਾਵਨੀ ਸਹਿਤ ਜੁੜਦੀਆਂ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਈਵ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਦਾਸ ਨੇ ਇੱਕ ਦੋ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸਨ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਨ ਕਿ ਕਲਗੀਧਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਕਮਾਲ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਤੱਕੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਇਆ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਨੇ ਸਨ 1699 ਨੂੰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਨੇ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦੀ ਪੌਲ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਜ਼ੋਰਾਵਰ ਸਿੰਘ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਤਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦੀ ਪੌਲ ਛਕਾਉਣ ਤੋਂ 13 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਏ ਬਾਬਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਨੇ ਨਾਮ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ 13 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਮ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦੀ ਪੌਲ ਦੇਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ 9 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ 8-9 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੰਘ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦੀ ਪੌਲ ਛਕਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਮਿਸ਼ਨ ਕਿੰਨਾ ਐਡਵਾਂਸ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੇ ਚਿੱਤ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਚਿਰ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਸੀ ਕਿਹੜੇ ਐਸੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਤੇ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਸਿੰਘ ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ ਇੰਨੀ ਕੁ ਐਲਰਜੀ ਹੋ ਗਈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲੋਂ ਸਿੰਘ ਸ਼ਬਦ ਘਟਾ ਲਿਆ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਨੂੰ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਉਹ ਗੋਤਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਬਸ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਗਿਵਨ ਨੇਮ ਤੇ ਸਰ ਨੇਮ ਦੀ ਥਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਨੇ ਆ ਨਹੀਂ ਭਲਿਓ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓ ਕਿ ਲਾਲਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਯਾਦ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਤੇ ਪੂਰਨ ਤੌਰ ਤੇ ਭਾਵਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਨਕਾ ਦਿਨ ਮਨਾਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਬਾਤ ਵੀ ਸਮਝੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਜਿੱਥੇ ਆਪ ਜੀ ਸਰਵਣ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਗੁਰਮੁਖੋ ਜ਼ਰੂਰ ਇਸ ਪਾਸੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਆਓ ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਸਮਾਂ ਨਾ ਲਵਾਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸ਼ੁਕੀਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਰੱਬੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਅੰਦਰ ਭਿੱਜ ਕਰਕੇ ਬੜੇ ਕੀਰਤਨ ਦਇਆ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੀ ਆਓ ਪ੍ਰੇਮ ਸਹਿਤ ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕਰੀਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਏਜ਼ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਗੁਰ ਗੋ
हक रागंजूर गुरु गोविंद सिंह जुमला फैजे नूर गुरु गोविंद सिंह हक हक आगाह गुरु गोविंद सिंह शाह शाहनशाह गुरु गोविंद सिंह अनंत गुणी जिन्ना मोहब्बत एक स्यों जिन्ना मोहब्बत एक स्यों जिन्ना मोहब्बत एक स्यों जिन्ना मोहब्बत एक स्यों ते मानस पर
की दीवान में विराजमान कहूं देवतान के समेत
जगत हूँ विचार, अविचार को विचारत हो। दीन दयाल परोसे तेरे सब परवार चढ़ाया बेड़े, सब परवार चढ़ाया बेड़े।
दयाल परोसे तेरे सब परवार चिड़ाया तेरे सब परवार चिड़ाया राम जपो जी ऐसे ऐसे प्रहलाद जपियो हर जैसे राम जपो जी ऐसे ऐसे प्रहलाद जपियो हर जैसे दीन दयाल परोसे तेरे सब परवार चढ़ाया परवार चढ़ाया बेड़े। जा किस भावे का हुक्म मनावे इस बेड़े को पार लगावे जा किस भावे का हुक्म मनावे इस बेड़े को पार लगावे दीन दयाल परोसे तेरे सब परवार चढ़ाया तेरे सब परवार चढ़ाया तेरे दीन दयाल परोसे तेरे सब परवार चढ़ाया तेरे सब परवार चढ़ाया Thank you.
सब परवार चढ़ाया बेड़े दीन दयाल परोसे तेरे सब परवार चढ़ाया बेड़े सब परवार चढ़ाया अनाथ नमो सर तू सुन दानी नमो सो भिखारी तू सुन दानी नमो सो भिखारी तू सुन अनाथ अनाथ नमो सर तू सुन दानी नमो सो भिखारी
सोना दानी नामो सो भिखार सोननाथ अनाथ नमो सर तू सुन दानी नमो सो भिखारी तू सुन दानी नमो सो भिखारी सातल ओट तिहारी
कहूँ रूप तारे महाराज सो हम, कहूँ रूप तारे महाराज सो हम, कहूँ रूप तारे पत्त।
ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸ਼ੌਕੀਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸਤਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹਨ, ਔਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸ਼੍ਰੀਨਗਰ ਵਾਲੇ 8:30 ਵਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਵਨ ਕੀਰਤਨ ਆਰੰਭ ਕਰਨਾ ਹੈ। 8:30 ਵਜੇ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ। ਸੋ ਬੜੇ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਨਾਲ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਥਾਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੁਦਰਤੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਬੈਠਣ ਨੂੰ ਚਿੱਤ ਹਰ ਇੱਕ ਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਉਹ ਸਮੇਂ ਦੀ ਨਜ਼ਾਕਤ ਵੀ ਵੇਖਣੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਵੀਰ ਜਿਵੇਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਸੇ ਉਹਨਾਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਦਿਆਂ ਆਪ ਜੀਆਂ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਦਾਸ ਨੇ ਪ੍ਰਥਮ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੰਘ ਸ਼ਬਦ ਜ਼ਰੂਰ ਜੋੜਨ ਦੀ, ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ, ਕਈ ਤਾਂ ਬੜੇ ਭਾਵਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨੰਗੇ ਪੈਰਾਂ ਚੱਲ ਚੱਲ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਔਰ ਗੁਰਮੁਖੋ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਵੇਂ ਮਤ ਅਨੁਸਾਰ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਡੀਜੇ ਡੈਕ ਆਦਿ ਲਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਤਾਂ ਚਲੋ ਉਹ ਆਪ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਉਹ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਵਿੱਚ ਵਿਘਨ ਬਣਦੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਠ ਪੂਜਾ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੇਮਾ ਭਗਤੀ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ। ਸੋ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਥਾ ਇਹ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਸੋ ਹੁਣ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਭਾਈ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਹੋਕਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣ ਦਾ ਕਾਰਜ ਸਾਡਾ ਹੈ। ਪ੍ਰੇਮ ਸਹਿਤ ਆਈਏ, ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਵੇਖੋ ਬਾਹਰੋਂ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰ ਢੱਕਣ ਵਾਸਤੇ ਕੱਪੜਾ ਦਿਓ, ਜਦੋਂ ਕਈ ਇੱਥੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇੱਥੇ ਬਾਹਰ ਕੱਪੜਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਸਿਰ ਢੱਕਣ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਭਲਿਓ ਕਲਗੀ ਧਰਮਾਂ ਰਾਜੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦਸਤਾਰਾਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ 10-10 ਮੀਟਰ ਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਜੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੱਪੜੇ, ਚਲੋ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਅਨਮਤ ਵਿੱਚੋਂ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਚਲੋ ਭਾਈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਦਿਓ ਭਾਈ ਕੋਈ ਭੁਲੇਖੇ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਗੁਰਸਿੱਖ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਆਇਆ ਗੁਰੂ ਘਰ ਹੈ ਅਤੇ ਆ ਕੇ ਟੋਕਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਪੜਾ ਚੁੱਕਦੇ ਹੀ ਸੰਗ ਚਾਹੀਦੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ, ਦਸਤਾਰ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੋਵੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਚੱਲਿਆ, ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਦਸਤਾਰ ਸਜਾ ਕੇ ਕੱਪੜਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਉਂ ਵੇਖੀਏ ਭਾਈ ਮਹਾਰਾਜ। ਸੋ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਗਿਆਨੀ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਬਕਾ ਮੁੱਖ ਗ੍ਰੰਥੀ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਨ, ਹੁਣੇ ਹੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਪਰਤੇ ਹਨ, ਜਿਉਂ ਆਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਪਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਤਿਅੰਤ ਸਨੇਹ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਨਿੱਜ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਹਰ ਵਾਰੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਨ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਸਮਾਗਮਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕਰਨ ਦੀ। ਸੋ ਤਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਦਾ। ਆਓ ਬਹੁਤਾ ਸਮਾਂ ਨਾ ਲਵਾਂ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸਤਿੰਦਰ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਓਂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ 8:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ, ਉਪਰੰਤ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀਨਗਰ ਵਾਲੇ ਉਪਰੰਤ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨਗੇ। ਸੋ ਆਓ ਬੜੇ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਬੈਠ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਜਪੀਏ, ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਸਿਮਰੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ
आए प्रभ शरणागति कृपा निध दया एक अखर हर मन बस्त नानक होत निहा साजन तेरे चरण की होए रहा सतूर नानक शरण तुम्हारिया पेखो सदा हरो जन पर उपकारिया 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 जन्म मरण दो में नाही जन्म मरण दो में नाही जन पर उपकारिया जन पर उपकारिया जन पर उपकारिया जन पर उपकारिया उपकारिया जन पर उपकारिया जी दान दे भक्ति लाए हर सुलेन जन्म मरण दो में नाही जन्म मरण दो में नाही जन पर उपकारिया जन पर उपकारिया जन पर उपकारिया जन पर उपकारिया उपकारिया जन पर उपकारिया हर संत तुमार जिन कर तन हर नामा भाग ठणे हर संत तुमार जिन कर तन हर परवान गणी से यह आए सफल तिना के तामा
मरण तो मिला है, जन्म मरण उपकारिया, जन पर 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 उपकारिया, पर उपकारिया मेरे राम मेरे तन के हो बल जाई मेरे जन्म मरण दो मैनानी जन्म मरण दो मैनानी जन पर उपकारिया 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 सच्चा अमर सच्ची पातशाह सच्चे से पीराते सच्चा अमर सच्ची पातशाह सच्चे से पीराते सच्चा सुख सच्ची वड्याई जिसके से दिन जाते सच्चा सुख
ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜਿਸ ਕੇ ਸੇ ਦਿਨ ਜਾਣੇ ਜਨਮ ਮਰਨ ਜਨ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀਆ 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 ਜਨ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਨਾਨਕ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਸ ਬੇਨਤੀ ਤੇਰੇ ਜਨ ਦੇਖਣ ਪਾਵਾਂ ਨਾਨਕ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਸ ਬੇਨਤੀ ਤੇਰੇ ਜਨ ਦੇਖਣ ਪਾਵਾਂ ਜਨਮ ਮਰਨ ਜਨਮ ਮਰਨ ਜਨ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀਆ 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 ਪਰ ਉਪਕਾਰੀਆ ਜਨ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀਆ ਜਨ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀਆ ਜੀਦਾਨ ਦੇ ਭਗਤੀ ਲਾਏ ਹਰ ਸੁਲੈਨ ਮਿਲਾਏ ਜਨ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀਆ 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 ਤਨ ਜੀਓ ਤੇਹੋ ਜਗ ਮੈਂ ਤਨ ਜੀਓ ਜਗ ਮੈਂ
तन दियो देखो जग में, तन दियो देखो जग में, मुख ते हर चित में जोत विचारे, विचारे तन दियो देखो जग में, तन दियो देखो जग में, देह अनित नलित गए, सागर तारे जस नाव चढ़े, पाव सागर तारे, तन दियो देखो जग में, तन दियो देखो जग में, मुख ते हर चित में जोत विचारे, मुख ते हर चित में जोत विचारे, तन दियो देखो जग में, तन दियो देखो जग में, तीरथ धाम बनाए है तन, तीरथ धाम बनाए है तन, बुद्ध सो दीपक ज्यों जियारे, बुद्ध सो दीपक रे, तन दियो देखो जग में, तन दियो देखो जग में, मुख ते हर चित में जोत विचारे, मुख ते हर चित में जोत विचारे, तन जियो देखो जग में, तन जियो देखो जग में, ज्ञान की बटनी मन हो हाथ ले, ज्ञान की बटनी मन हो हाथ ले, कातर का पुतवार बुहारे, कातर का पुतवार बुहारे, तन दियो देखो जग में, तन दियो देखो जग में, मुख ते हर चित में जोत विचारे, मुख ते हर चित में जोत विचारे, मुख ते हर चित में जोत विचारे, मुख
तन दियो देखो रब ने, तन दियो देखो जग में, तन दियो देखो जग में, तन दियो देखो जग में। गुरमुख रोम रोम हर त्यावे, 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 रोम रोम हर त्यावे, रोम रोम हर त्यावे, गुरमुख रोम रोम हर त्यावे, गुरमुख रोम रोम हर त्यावे। वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु गुरमुख साचे तापो पावे, गुरमुख साचे तापो पावे, गुरमुख बाणी अखाड़ खड़ावे, गुरमुख बाणी अखाड़ खड़ावे, रोम रोम हर त्यावे, गुरमुख रोम रोम हर त्यावे, गुरमुख रोम रोम हर त्यावे, रोम रोम हर त्यावे, रोम रोम हर त्यावे, रोम रोम हर त्यावे, गुरमुख रोम रोम हर त्यावे, गुरमुख रोम रोम हर त्यावे। वाहे गुरु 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 वाहे गुरु। गुरमुख निर्मल हर गुण गावे, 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 गुरमुख पितर परम पद पावे, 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 रोम रोम हर त्यावे, रोम रोम हर त्यावे, रोम रोम हर त्यावे, गुरमुख रोम रोम हर त्यावे, गुरमुख रोम रोम हर त्यावे, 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 गुरमुख रोम रोम हर त्यावे, गुरमुख रोम रोम हर त्यावे। नान
नानक गुरमुख साच समावे, नानक गुरमुख साच समावे, नानक गुरमुख साच समावे, नानक गुरमुख साच समावे, रोम रोम हर ध्यावे, रोम रोम हर ध्यावे, रोम रोम हर ध्यावे, रोम रोम हर ध्यावे, गुरमुख रोम रोम हर ध्यावे, गुरमुख रोम रोम हर ध्यावे, वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे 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 गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु गुरमुख रोम रोम हर जावे, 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 वाहे गुरु वाहो वाहो करे से जन सोहणे, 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 तिन को पर जा पूजण आई, तिन को पर जा पूजण आई, तिन को पर जा पूजण आई, तिन को पर जा पूजण, वाहो वाहो करे से जन सोहणे, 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 वाहु वाहु करती रसना शब्द सुहाई, वाहु वाहु करती रसना शब्द सुहाई, पूरे शब्द प्रभ मिलिया आई, पूरे शब्द प्रभ मिलिया, तिन को पर जा पूजण आई, तिन को पर जा पूजण आई, तिन को पर जा पूजण आई,
ਕਰਤਾ ਪੂਜਣਿਆ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰੇ ਸੀ ਰਨ ਸੋਹਣੇ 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 ਵੱਟ ਪਾਕੀਆਂ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਮੂੰਹੋਂ ਕਢਾਈ ਵੱਟ ਪਾਕੀਆਂ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਮੂੰਹੋਂ ਕਢਾਈ ਵੱਟ ਪਾਕੀਆਂ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਮੂੰਹੋਂ ਕਢਾਈ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਪਾਕੀਆਂ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਮੂੰਹੋਂ ਕਢਾਈ ਪਾਕੀਆਂ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਮੂੰਹੋਂ ਕਢਾਈ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ ਕਰਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ ਨਾਨਕ ਤਰਸੈ ਤੈ ਸੋ ਬਾਪਾਈ ਨਾਨਕ ਤਰਸੈ ਤੈ ਸੋ ਬਾਪਾ ਤਿੰਨ ਪਉ ਪਰ ਜਾ ਪੂਜਣ ਆਈ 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 ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰੇ ਸੇ ਜਨ ਸੋਹਣੇ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰੇ ਸੇ ਜਨ ਸੋਹਣੇ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰੇ ਜਨ ਸੋਹਣੇ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰੇ ਸੇ ਜਨ ਸੋਹਣੇ ਤਿੰਨ ਪਉ ਪਰ ਜਾ ਪੂਜਣ ਆਈ ਤਿੰਨ ਪਉ ਪਰ ਜਾ ਪੂਜਣ ਆਈ ਤਿੰਨ ਪਉ ਪਰ ਜਾ ਪੂਜਣ ਆਈ ਪਰ ਜਾ ਪੂਜਣ ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰੇ ਸੇ ਜਨ ਸੋਹਣੇ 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 ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਕਰੇ ਸੇ ਜਨ Thank you.
के बचैया दूत पूत के दवैया रोग शोक के मिटैया कि तू मानी महामान हो प्राण के बचैया दूत पूत के दवैया रोग शोक के मिटैया कि तू मानी महामान हो प्राण के बचैया निर्जुर निरूप हो के सुंदर स्वरूप हो निर्जुर निरूप हो के सुंदर स्वरूप हो के पुपन के पूप हो के दाता महादान हो के पुपन के पूप हो के दाता महादान हो प्राण के बचैया दूत पूत के दवैया रोग शोक के मिटैया कि तू माली महामान हो प्राण के बचैया दूत पूत के दवैया रोग शोक के मिटैया कि तू माली महामान हो प्राण के बचैया विद्या के विचार हो के अद्वैत अवतार हो विद्या के विचार हो के अद्वैत अवतार हो के सिद्धता की सूरत हो के शुद्धता की शान हो के सिद्धता की सूरत हो के शुद्धता की शान हो प्राण के बचैया दूत पूत के दवैया रोग शोक के मिटैया कि तू माली महामान हो प्राण के बचैया दूत पूत के दवैया रोग शोक के मिटैया कि तू माली महामान हो प्राण के बचैया जोबन के जाल हो के काल हो के काल हो जोबन के जाल हो के काल हो के काल हो के ससुरन के शूल हो के मित्र के प्राण हो के ससुरन के शूल हो के मित्र के प्राण हो प्राण के बचैया दूत पूत के दवैया रोग शोक के मिटैया कि तू माली महामान हो प्राण के बचैया दूत पूत के दवैया रोग शोक के मिटैया कि तू माली महामान हो प्राण के बचैया दूत पूत के दवैया रोग शोक के मिटैया कि तू माली महामान हो प्राण के बचैया प्राण के बचैया प्राण के बचैया वाहे गुरु सोनिया।
परम सम्मान जो जुगो जुग अटल चवर शत तक दी मालिक शब्द गुरु साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दी पावन पवित्र हजूरी विच इतिहासक स्थान गुरुद्वारा श्री ज्योति स्वरूप विखे आप समुची संगत हर साल दी तरह जो पंथ दे महान विवाद विद्वान कीर्तनीय भाई साहब भाई हरजिंदर सिंह जी श्रीनगर वाले भाई साहब भाई इंद्रपाल सिंह जी गुरु के विद्वाना वालों आप समुची संगत दे सहयोग दे नाल ए गुरमत समागम सतगुरु जी रहमत करन समुची संगत नूं दरों करों गुरसिखी दी दात नाम संबंधियां दातां अमृत दी दात अमृत वेले दी दात बाणी बाणे दी दात सतगुरु जी बख्शन इतनी सेवा प्रवान कुल चुक दी खिमा गद गद के गुरु फतेह बुलावो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी। धन्नवाद भाई साहब भाई सतिंदर वीर सिंह जी का बड़े प्रेम दे नाल रसपिना कीर्तन दसम दी बाणी दे विचों धन बाबा कबीर साहब दे पावन पवित्र बोल जिन्हां ने सरवण करवाए कोटानकोट शुकराने कलगी धर महाराज सच्चे पातशाह जी दे जोगी अल्लाह यार खां जी ने जदों धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी उन्दे लालां दी सिफत कीती गंजे शहीदां दे अखीर वाले शेरां विच उन्हां ने एक शेर अंकित कीता कहन लगे हे सिखो हे दुनिया दे लोको एवें ना किते होर कबरां ते भटकदे रहो एवें ना किसे होर कबरां दी खाक छाण दे फिरेओ केड़ी ऐसी थां होवेगी सतगुरु महाराज सच्चे पातशाह जीयां दे जिथे लाल शहीद कीते होण केड़ी ऐसी जगह होर उस तो कीमती होर केड़ी जगह होवेगी जिथे सतगुरु महाराज सच्चे पातशाह जीयां दे लालां दा संस्कार कीता गया होवे। प्रथम भी बेनती कीती कि भावे चलो कोई आपां अपने दुनियावी तौर ते गिनती मिनती करने आ भी इन्ना मोहरां दे अज इन्ने आपां कन्वर्ट करिए रुपईए अज इन्ने करंसी इन्ने दे रूप विच बनगे पर कोई उहदा तोलमोल कोई नहीं कोई किसे गिनती मिनती विच कोई नहीं। कहिंदे आओ शहीदां दे चरणां विच मिल बैठ करके सतगुरु महाराज जी की संगत दी चरण धूड़ अपने मत्थे ते ला लो एवें ना होर कबरां दी मिट्टी इकट्ठी करो संगत दे आण करके शहीदां दे चरण धूड़ अपने मस्तक ते लाओ इस तो होर महंगी मिट्टी इस तो होर महंगे पावन पवित्र बोल होर किहड़े हो सकते हैं। जोगी एक अनमत दे विचों आपां कह सकने आ भावें एक मुसलमान लिखारी पर उहदी भावना वेखो किन्नी उच्ची उहनां दी उडारी जोगी अल्लाह यार खां जी दी। सो आओ बड़े प्रेम दे नाल भाई साहब भाई हरजिंदर सिंह जी श्रीनगर वाले मैं पहलां भी विचार कर रहा सां चलो अज तो अपने कोल बड़े सोर्स ने यूट्यूब चैनल आ गए बड़े होर तरीके हन साधन जदों अज तो 16-17 साल लगभग 16 साल पहला 7-8 दे विच जदों आरंभ किए गए सन उदों तां इतने नहीं सन पर एक इन्हां दे अंदर दी भावना सी भाई साहब भाई हरजिंदर सिंह जी दे चित दी भाई साहब भाई पिंदरपाल सिंह जी दे अपने चित दी कि साल दे विचों 12 महीने वाहिगुरु 11 महीने आपां अपने लिए एक महीना सतगुरु महाराज जी के लालां दे लई संगती रूप दे विच संगत नूं इस पासे प्रेरित किया जाए। सो मैं कल भी बेनती महाराज जी के चरण कमलों में कीती सी अज फिर इहो करिए कि महाराज रहमतां करनियां पंथ दियां महाराज जिहड़ियां हस्तियां हन इन्हां नूं महाराज तंदरुस्तियां दी दात बख्शदियां होया सेहतयाबी बख्शदियां होया इदां दे उद्दम उपराले जोड़ मेल करदे रहन हजारां दी गिनती दे अंदर जिहड़ियां संगतां लाहा लैंदियां हन महाराज जी के पावन पवित्र रब्बी बाणी संग जुड़दियां इसे तरह महाराज जी के जोड़ मेल हुंदे रहन शहीदां दी याद दे विच मिल बैठ करके प्रेम दे अंदर आबे हयात अमृत पींदे रहीए पावन शब्दां दा। आओ जयकारे दे नाल भाई साहब जी दे पावन पवित्र कीर्तन तो पहला रब्बी बाणी लाही कीर्तन तो पहला जयकारे दे नाल भाई साहब जी नूं जिया आखिए बोले सो निहाल सत श्री वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।
चित तन तेर हो नायो उपजय सो तन जन्म चित तन तेर हो नायो उपजय सो तन जन्म बिरह बिरह आखिए बिरह कबीर बिरह पैंगम मन वसे बिरह पैंगम मन वसे मन न माने कोई मन न Oh,
ओड़क ने बही प्रीत सेवक की ओड़क
सेवक की ओढ़ने भरी सेवक की ओढ़ने भरी प्रीत ओढ़ने भरी प्रीत सेवक की ओढ़ने भरी सेवक की सफल हो आया दिन नान
नानक खसम बचा जिन नानक खसम बचा ने बही की सेवक की ओढ़ने बही की सेवक की सेवक की ओढ़ने जीवत साहेब से अपना चलते जीवत साहेब से अपना चलते डिगना डोल दृढ़ कर रहे हो पूरन होए तृप्ता डिगना डोल दृढ़ कर रहे हो पूरन होए जिगना जिगना डोले
Thank you.
संपूर्ण थियारा ज्योति संपूर्ण थियारा
मन न डिगे तन काहे को डर। मन न डिगे तन काहे को डर, चरण कमल चित रहो समाए, चरण कमल चित रहो समाए। मन ना डिगे तन काहे को डराए जी, मन ना डिगे तन काहे को डराए, मन ना डिगे तन काहे को डराए, मन ना डिगे तन
मन आंड गया तन काहे कुंड राय चरण कमल चित रहे धन्यवाद जी। आप संगतां दा बहुत बहुत धन्यवाद। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की। ओ अविनाशी राया निरपौ संग तुम्हारे बसते एह डरन कहां ते आया। साहिब महाराज जीओ की पावन पवित्र बाणी विचो बड़े कीमती बोल भाई साहब जी ने सरवण करवाए। जदों साहिबजादियां नूं शमका मारदे होणगे जां साहिबजादियां नूं डरावे देंदे होणगे कहिंदे होणगे तुहाडे पिता जी नूं असीं कैद कर लिया है, तुहाडे भरावां नूं असीं शहीद कर दिता है, अगों गुरु के लाल पढ़दे होणगे बाप हमारा सद चिरंजीवी भाई हमारे सद ही जीवी। साहिबजादियां दे अगो उत्तर ने बाप हमारा सद चिरंजीवी भाई हमारे सद ही जीवी। तुसी कौन हो साडे भरावां नूं खत्म करन वाले, तुसी कौन हो। धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जीआं नूं तुसी कह रहे हो भी असीं खत्म कर देंगे। अज लखां दी गिणती दे अंदर साहिबजादियां दे साडे जिहड़े बाबे हन साध संगत जी अज उन्हां दी सालाना महान समागम विच सतगुरु महाराज जी की गोद विच आपां जुड़ बैठे हाँ। ओ अविनाशी राया निरपो संग तुम्हारे बसते डरन कहां ते आया। आओ बड़े प्रेम दे नाल आपां भिज करके सतगुरु महाराज जी की पावन पवित्र रब्बी गोद के अंदर मिल बैठे हाँ। बेनती है भावां कि ज्ञानी जी दे वल्लों बेनती सी, कोई गल नहीं जे संगत मत्था टेकदी है, पर कई वारी ना जिहड़ी संगत जो आनंद वैसे महाराज जी की पावन बाणी दे विच्चों किते भी बैठ के सुन लईए, फिर जिन्हां भाई थोड़ा बेनती नमस्कार इत्थे करके जां इत्थे बैठ जाइए जरूर मत्था जरूर टेक के जाणा। मत्था टेकन तो नहीं भाई वरजिया किसे नूं, जरूर आप जी ने मत्था टेक करके जाना, मिल बैठ करके जितना भी हुण क्योंकि अज सहज पाठ बाणी दे भोग भी पाए जाणगे और आप जी ने फिर उपरंत इत्थे ही बैठ जाओ नमस्कार करके फिर जाना। संगतां बड़ियां भेटावां महाराज जी की हजूरी विच अर्पित कर दियां हन। धनता हन वह गुरमुख प्यारे जिन्हां ने साहिबजादियां की याद विच श्री सहज पाठ की भेटा महाराज जी दे कोल लै के आए हैं। होर भी भेटा सारियां भेटावां सवकार हन, धनता योग हन वह प्यारे जिन्हां ने साध संगत जी भेटा के रूप में श्री सहज पाठ बाणी की भेटा लै करके आए। लाला वालिओ बच्चों वालिओ बच्चों के जन्मदिन मनाने हाँ फूका मारद्या वक्त। धन बाबा जोरावर सिंह साहिब, धन बाबा फतेह सिंह साहिब, धन बाबा अजीत सिंह साहिब, धन बाबा जुझार सिंह साहिब रसना तो कह दईए जिन्हां करके जीवित हाँ। सो आओ भाई साहब जी तिन्हां नूं ज्यों आया कहिंदिआं होइआं बड़ी उच्ची आवाज़ दे नाल जकारे दे नाल भाई साहब जी नूं ज्यों आया कहीए। बोले सो निहाल सच वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु सतनाम धनवाखे गुरु धनवाखे गुरु साखीब जियो दंडौत बंदन अनेक बार सर्व कला समरथ
डोलन ते राखो प्रभु नानक दे कर हाथ डोलन ते राखो प्रभु डोलन ते राखो प्रभु नानक दे कर हाथ कृपा करो दीन के दाते मेरा गुण अवगण नाम विचारो कोई माटी का क्या तोपे स्वामी मानस की गत एगी माटी का क्या तोपे स्वामी मानस की गत ए परम सम्मान योग युग युग अटल साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब सचे पातशाह महाराज जी दी पावन पवित्र हजूरी अंदर सतगुरु गुरु गोबिंद सिंह साहब सचे पातशाह जी महाराज हजूर दे सन्मान योग माता जी जगत मां सतगुरां दे लख ते जिगर छोटे साहबजादे धन धन बाबा जोरावर सिंह जी धन धन बाबा फतेह सिंह जी जिथे दादी आवाज कट कर दादी और पोतियां दा संस्कार कीता गया एक तां सी संसारक पदार्थां नल कहनिया बहुत कीमती थां है ये सच है जिस जमीन दे टुकड़े ते आपां बैठे हां जो अस्थान गुरुद्वारा ज्योति स्वरूप है संसारी तौर ते सचमुच ये धरती सब तो कीमती है इनू सोने नल मढ़ के खरीदिया गया है। दूसरा परमार्थक तौर ते ये उस सोने तो भी वद कीमती है कि इत्थे धन गुरु गोबिंद सिंह जी दे मां जी ते छोटे साहबजादियां दा संस्कार कीता गया है। मैं दोनों शब्द वरते हैं सन्मान योग भाई साहब जी ने अमृत गुरबाणी दा कीर्तन सरवण कराया है संगत नूं आरंभ विच ही सूचना दे दित्ती जांदी है कि असल च इस वरे इस ना दीवाना दी लड़ी दी समाप्ति कल नूं गुरुद्वारा फतेहगढ़ साहब होवेगी क्योंकि हर साल समाप्ति आपां इत्थे करदे सां पर इस वरे थोड़ा जा तरीकां दा क्योंकि सतगुरु गुरु तेग बहादुर साहब महाराज जी दा शहादत वाला दिन असी दिल्ली मनाने आ संगत उत्थे भी कहिंदी भी हर साल आया करो ते उत्थे सतगुरां दा जिहड़ा शहादत वाला दिन है वह 17 दिसंबर दा है। आपस विच मेल नहीं सी हो रहा ते दूसरा कल नूं धन धन बाबा फतेह सिंह जी उन्हां दा जन्म दिहाड़ा भी है ते खास करके इस इलाके दी संगत
जिस दी बहुत भावना इन्हां स्थानां नाल बहुत जुड़ी हुई है। उन्हां दी इह इच्छा सी कि बाबा जी दा जन्म दिहाड़ा उस स्थान ते मनाया जाए। इस करके मैं पहला आप जी नूं इस सूचना दे दित्ती है कि कल संध्या दे दीवान तो पर इस सारे दीवान श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की देख रेख हो रहा है। यही सारा स्टाफ मैनेजर साहब मैंबर साहबान कल नूं आपां उत्थे बाबा जी का जन्म दिहाड़ा मनाना है। अज आपां ओ लड़ी जो हर साल इत्थे सहज पाठ का भोग पाया जाता है, सहज पाठां का उस संबंध विच भी एकत्र होए हां। भाई साहब जी ने जो शब्द गायन किए आपां सुन रहे सां, बिरहा बिरहा आखी है बिरहा तू सुल्तान, दूसरा बचन जिहड़ा असी सरवण कीता सेवक की ओड़क निभी प्रीत, जीवत साहब सेव्यो अपना चलते राख्यो चीत, तीसरा बचन अमृत नाम निर्मोलक हीरा गुर दीनो मंतानी, डिगै ना डोलै डिगै ना डोलै दृढ़ कर रहे पूर्ण होए त्रिप्तानी, अगला बचन सतगुरां दा कि ज्योति जोत रली संपूर्ण थिया राम, सूरज किरण मिले जल का जल हुआ राम, ज्योति जोत रली संपूर्ण थिया राम। अखीर ते भाई साहब जी गैन करके गए, मन ना डिगे तन काहे को डराए, चरण कमल चित रहो समाए। आओ संगत जी सतगुरां दी अमृत बाणी उस दी विचार भी आपां सतगुरु कृपा करन ते इतिहास दा पक्ष भी जो हर साल असी याद करने खां ओ भी संखेप जी अर्ज करांगा। कथा तो बाद सहज पाठ जी दे भोग पाए जाणगे। आप संगत इस तरह ही हाजरी भरनी करो कृपा साध संगत जी, गुरु बख्शी फतेह अदब सहित जो ज्योति स्वरूप अस्थान ते आप जी विराजमान हो, इत्थे भी देश प्रदेश भी जिथे आप जी सरवण कर रहे हो, गुरु बख्शी फतेह स्वीकार करो जी। वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह। सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहब जी दी बाणी विच सतगुरु साहबान जी ने शब्द उचारण किया होवे, भगत साहबान जी दे अमृत बोल होन, चाहे सतगुरु के रबाबी सिखां दे बोल ने, भट्ट साहबान जी दी अमृत बाणी है, गुरसिखां दे शब्द ने, भावें उह शब्द पिछलियां वापरियां होईयां घटनावां नूं पेश करदे होण, उह खड बीती होवे, उह संसार च कोई घटनाक्रम उस वक्त वापरिया होवे, असल च उह शब्द जो है कि समां बीतन दे नाल अज भी अपने अर्थ पूर्ण तौर ते रखदा है, अज भी उह अर्थ ढुकदे, जिहनूं आपां बाणी च कह सकने आ कि प्रथाए साखी महापुरख बोल दे सांझी सगल जखांदे। ਉਹ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਿਤੇ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸਭ ਲਈ ਸਾਂਝਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਚੋਂ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹੇ ਗਏ, ਥੋੜੀ ਜੀ ਆਪਾਂ ਪੰਛੀ ਝਾਤ ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜੀ, ਜੋ ਆਪਾਂ ਸੁਣਿਆ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗਾਇਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅਕਸਰ ਸੰਗਤ ਬੇਨਤੀ ਵੀ ਕਰਦੀ ਵੀ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਾਇਓ। ਇਹ ਖਾਸ ਸੀ ਜੀ, ਬਿਰਹਾ ਬਿਰਹਾ ਆਖੀ ਹੈ बिरहा तू सुल्तान। बाबा फरीद साहब दे ए अमृत बचन ने कि बिरहा क्या जांदा है, बैराग क्या जांदा है, ते उथे उन्हां शब्द वरते जिहड़ा बैराग है बिरहा है, दरअसल उन्हूं शब्द वरतिया सुल्तान, वह सुल्तान है। सुल्तान का लफ्जी अर्थ आपां समझने आ वह बादशाह है। ते नाल इक बचन क्या, फरीदा जित तन बिरहो ना उपजै,
सो तन जान मसान, जिस तन दे विच बिरहा ही नहीं पैदा होया, जिस दे अंदर कदी बैराग ही नहीं पैदा होया, उस जिस्म दी हालत इस तरह है जिवें तपदी कोई शमशान भूमि है। फिर अर्ज सुनियो, एक शब्द सुल्तान क्यों किया ते दूसरा शब्द जिस तन विच बिरहा नहीं उनू मसान क्यों किया। सुल्तान ते मसान दो शब्द, बिरहा असल च परमात्मा दी दात है। मैं आप नूं अर्ज करां, इस शरीर विच बहुत कुछ परमात्मा ने रखे। सच है कि जे मेडिकल तौर ते भी इस शरीर दा जितना मर्जी कोई निरीक्षण साइंस कर रही है, पर अज भी इस शरीर दा पारावार नहीं पाया जा सकता, इहदा अंत नहीं पै सकदा इस शरीर दा। पर सतगुरु ने बाणी च एक शब्द वरतिया, इस शरीर विच कई तरह की अग है। चार तरह की अग का जिक्र सच्चे पातशाह जी ने किया, वो अग है हंस, खेत, लोभ, कोप, चारे नदियां अग। क्योंकि जो भाई साहब ने गाया, आपां जरूर पंछी चात। अखीर ते देखो शब्द जिहड़ा पढ़िया भगत कबीर जी का, उस संबंधी बड़ी बारी सुनिया मैं, पर अज बैठिया जदों फिर सुरत टिका के सुनिया, उहदे विच्चों कुछ होर बख्शिश निकल के आई। क्योंकि मन गैर हाजिर हुंदा है ना, ते गैर हाजिर मन नूं ही समझ नहीं पैंदी। एक भावना विच होवे ते दूजा मन बिल्कुल हाजिर होवे, ते निर्मल भावना ते हाजिर मन जिहड़ा है, उस शब्द नूं भावे तुसीं जिन्नी मर्जी मर्जी गाई जाओ, वह शब्द अपने आप रस ले जाएगा, वह शब्द का मन रस मानी जाएगा। सच एवे कि गुरु साहब जी कहिंदे जिवें एक बच्चा जां कोई इंसान, मान लो कोई मिठी चीज चूसदा, अजकल चलो कैंडी कहिंदे आ, गुड़ दी रोड़ी उहने पाई, वह वार वार चूस रहा है, गन्ना चूस रहा है, वह थकदा नहीं। जिस अंदर परमेश्वर जी दे नाम की मुहब्बत पैदा हो जाए, वह एक शब्द वाहगुरु वाहगुरु सारी जिंदगी बोलता रहे, उहदा रस कदी भी मुकदा नहीं। महाराज जी ने कहा, लोयण रत्ते लोयणी कन्नी सुरत समाए, अखां प्यारे दियां अखां च मस्त हो गईयां, कन्नी सुरत समाए जीव रसायन चूनड़ी, आ जिहड़ी जीव है वह चुंघ रही है उस नाम नूं, उहदा किन्ना कु रस है। जीव रसायन चुनड़ी रत्ती लाल लवाए, अंदर मुश्क च घोलिया कीमत कई ना जाए, जीव तो रस आ रहा है, अंदर नाम की सुगंधी का नापा खुल गया। नापा खुलन तो मुराद जिवें मिर्ग के अंदर कस्तूरी है, जो नापा खुल जाता है उहदे अपने अंदरों सुगंधी आउंदी। महाराज जी ने इत्थे बख्शिश की भाई कि बचन शब्द जदों मन टिका विच होवे, निर्मल होवे, भावना सहित होवे, प्यारे उदों शब्द का रस वखरा है। मैं आप नूं बेनती करा कि बिरहा सुल्तान मेरे तुहाडे शरीर च, मनुखी शरीर च उंज तां अग बड़ी तरह की है जी, पता नहीं किन्नी तरह की अग है। हुण कल्ले सवास थोड़ा पाउण ने, सतगुरु तां कहिंदे इस शरीर विच भी कई तरह की पवन है। नासका दी पवन वक्री है, कन्ना विच वक्री है। फिर ही बेनती, ये चार अग दियां नदियां ने, हंस, खेत, लोभ, कोप, चारे नदियां अग। हंस दार्थे हिंसा नरदई बिरती, हंस खेत, खेत दार्थे मोह वाली बिरती, कोप दार्थे क्रोध, ते लोभ दार्थे लालच। महाराज कहिंदे ने सच एवे खंसियारी बिरती लालची बिरती, हंस खेत लोभ कोप चारे नदियां अग। ये अग दे दरिया वगदे पए ने बंदे दे जिस्म च, पर यह किसी मेडिकल साइंस दे कैमरे च नहीं आउणी जी। हंस खेत लोभ कोप चारे नदियां अग, पवै दज्जै नानका, जिन्हां दी सुरत इन्हां दरियावां विच डिग पई अग दियां च, पवै दज्जै नानका तरियै करमी, लग बचेगा वह जिहदे ते रब की बख्शिश होवेगी। मैं सिद्धी एक बेनती करां, एक अग है शरीर च त्रिश्ना अगन, दूसरी अग है बिरहा अगन। जे थोड़ा जिहा होर संकेप कर ली प्यारे, जिस शरीर विच सिर्फ त्रिश्ना तमा दी अगन है, साड़ दी वह भी है, बिरहा दी अगन भी साड़ दी है। फर्क इन्ना कि त्रिश्ना दी अग जिहड़ी है बंदे दे किरदार नूं, बंदे दे गुणा नूं,
साण के राह कर दिंदी है ते बिरहा दी अग रब ने एहो जी पैदा कीती है जिहड़े कई जन्मां दे औगण साड़ के राह कर दिंदी है। दोनों तरह की अख इत भी दो तरह का गल किया बिरहा बिरहा आखी है कि महापुरश है ऐसा जी जेडे परमार दे रस्ते ते चले होन ते उना दे अंदर बिरहा ना पैदा होया होवे बैराग ना पैदा होया होवे। दास ने पिछले दिन एक बेनती की आ मेरे आदि गुरु जी सृष्टि दे मालक धन गुरु नानक देव जी का आगमन दिवस असी मनाया कि उन्होंने अंदर यह अवस्था नहीं आई बिरहा उन्होंने अंदर भी आया। इस करके बेनती प्यारियो इस अस्थान ते आए हाँ कुछ गल्लां ने मैं माइक ते बोलनिया ने भाई साहब ने कीर्तन करने कुछ संगत जी तुहाडे हिरदे की भावना विचों फुरने उठने फिर अर्शन आप बैठे हाँ माता जी का स्थान है साहबजाद्या का स्थान है यह साढ़े तुर अंदर तो भाव पैदा होना है असी किस भावना नाल इत्थे बैठे हुए हैं। महाराज जी दे गुरु नानक साहब अंदर यह अवस्था वापरी है एक तो राय भोज की तलवंडी ते वापरी दूसरी सुल्तानपुर की धरती ते वापरी जदों राय भोज की तलवंडी ते वापरी उदों भी हजूर ने कुछ दिन साखियां मुताबक ते बाणी अनुसार बहुत घट बोलते ने ज्यादा खांदे नहीं नेत्रां च नीर रहिंदा है चेहरे का रंग भी कई बार पीला जा पै जांदा है ते परिवार नूं एसी के शायद इन्हां कोई और हो गया कोई रोग है ते साडी तवारीख ने कहा पिता जी वैद हरदास जी नूं लैके आए जिहड़ा बहुत माहिर सी रोगां दा उन्हें सच्चे पुरश पातशाह जी सिर्फ नबज देखी प्यारे वह बिरहा का शिखर से उदो उन्हें सिर्फ नबज पकड़ी ते सतगुरां ने उठ के कहा वैद जी मेरी बांह नूं क्यों पकड़िया जे कह लगे नानक मैं रोग दू समझण वास्ते आया तेनूं और की है सतगुरां ने कहा वैद जी है तो सही पर तेरे कोल दवाई कोई नहीं जिहड़ा मैनू रोग हो गया है। उत्थे फिर सतगुरां ने फरमाया वैद बुलाया वैदगी पकड़ टंडोले बांह भोला वैद ना जाने किड्डा प्यारा शब्द वरत्या भोलिया तेनू नहीं पता भोला वैद ना जानी करक कलेजे माहे अंदर कलेजे विच दर्द कह तेनू नहीं समझ। दास ने एक बार अर्ज की सी इहदा तर्जमा किया उर्दू विच इह शलोक दा कि वैद ने जब नब्ज देखी तो आपने फौरन कहा वैद ने जब नब्ज देखी तो आपने फौरन कहा नब्ज को क्या देखते हो नब्ज में रखा है क्या जिस मर्ज की जुस्त जू में नब्ज पे रखते हो हाथ मुझे दर्दे इश्क है और इश्क है मौला के साथ। महाराज जी ने क्या बिरह है। दूसरी घटना सुल्तानपुर वापर दी है वो घटना है असी मैं कई बार सोचना कि जो इस अवस्था चो लंघ देने कोई टावा टावा पहचान सकता है जी मस्कीन साहब गुरपुर वासी गल कहिंदे सन बड़े सोहने शब्दां च कहिंदे ने जिवें एक औरत पहला सुहागण बनती है बेटी होया उहदी जिंदगी होर है सुहागण बनिया जिंदगी की शुरुआत वक्री है ते जिस वक्त तो सुहागण तो बाद मां बनती है उस वक्त जिंदगी का तजर्बा ते भाव कुछ होर ने। और कहिंदे सन कि जिस औरत ने अपनी कोख विच बच्चे नूं जन्म देना है बच्चे नूं खिलाना है उन्हूं प्रसूत की पीड़ा विचों लंघना ही पएगा प्रसूत की पीड़ा तो बिना संतान का जन्म नहीं ते गुरमुखो बिरहा तो बिरहा की पीड़ा तो बिना अंदर ब्रह्म ज्ञान का जन्म नहीं। बिरहा भी एक पीड़ा पर सुखदाई है जी बड़ा बड़ी पीड़ा तंग कर दी प्रसूत होना शब्द क्यों वरत्या क्योंकि सिर्फ एक प्रसूत की पीड़ा है जेड़ी औरत नूं इस्त्री नूं सचमुचो कुरला उठती है ते इस पीड़ा की दवाई एक खिन विच जेड़ी गमी और खुशी विच बदल जाती जदों उहदे सीने उत्ते बच्चा लटाया जाता है। पीड़ा भी है ते सुकून भी है बिरहा सची मुची पर जदों सतगुरु ते समा आया ते लोकां ने जेड़े शब्द वरते खैर ओ सन कोई आखे भूतना को कहे बेताला
कोई आख है ना आदमी नानक बिचारा। पर महाराज कहते ना ना भूतना बैताला नहीं, कोई आख है भूतना को कह बताला, कोई आख है आदमी नानक बिचारा भया दीवाना बिरा बिरा आखिए। भया दीवाना शाह का नानक बौराना, हों हर बिन अवर न जाना। मैं बिनती करा बिरहा सुल्तान है क्यों सिर्फ कर्ज अखरी अर्थ ही ने के बिरहा जड़ा है वो सुल्तान है प्यारे हो। बाकी जिन्ने मनुखी शरीर विच जज्बे ने वो सुल्तान नहीं। काम भी पीड़दा है शरीर नू, क्रोध भी पीड़दा है, मोह करके भी अखां च पानी आउंदा है, क्रोध विच हंकार विच लालच विच इस सारे जज्बे तन नू सचमुच निचोड़ के रख देंदे आ। बिरहा एक जज्बा है जिदे अंदर पैदा हो जाए चेते रखो दे जन्मा जन्मा दे रोने मुक जांदे आ। एक जज्बी है ना, मोह विच भी पानी निकलदा है ते बिरहा विच भी पानी निकलदा है। पहला पहली गल इह सुल्तान कह जी, बाकी जज्बियां चो सब तो उच्चा जज्बा इह सुल्तान। ते मैनू याद कह के अति सन्मान योग बाबा अतर सिंह जी मस्तुआने वाले गल कहिंदे हुंदे सन, जदों कोई पुछदा सी जी बाणी पढ़ के सुते सिद्ध नेत्रां चो नीर आ जांदा है, अंदर टिक जांदा है, इक्को शब्द ते रुक जांदे आ, वो हस के कहिंदे हुंदे सन भागां वाले हो। जदों ये अवस्था है ते जिमीदार वत्तर जदों आउंदा ना सब कुछ छड्ड के, अज तां चलो पता होना है तुहानू जदों वत्तर ते जमीन आउंदी सी इत्थों तक पहला लोग कहिंदे सन माई मर गई उहनां पड़ोले च पा दित्ती वत्तर ना किते गवाच। जदों वत्तर आई होवे जमीन उदों आलस नहीं करीदा। वह कहिंदे सन जिद्दन शब्द पढ़दे आ पाठ करदे आ कीर्तन कथा सुणदे आ तेरे अंदर बैराग आवे उस समय नू गवाई ना, वह वत्तर दा समा आ गया, उत्थे भावना नाल सिमरन दा बीज बीजी जा। अगली गल दूजी गल कहना अखां चों पानी निकल आया ते समझी एक एक तुपता बिरहा विच निकलिया होया तेरे करोड़ां जन्मां दी मैल धो देगा। इकबाल ने शेर लिखा कहिंदा मोती समझ कर चुन लिए शाने करीमी ने। इकबाल दा शेर है मोती समझ कर चुन लिए शाने करीमी ने, कतरे जो थे मेरे अरके इनफाल के। इनफाल दा अर्थ हुंदा पछतावा। कहिंदे जदों मैं अपने मुर्शिद सामने मैं अपना सब कुछ उहनूं मेरा पता सी मेरे अंदर की सब कुछ जानते सन, जदों मैं अपने मुर्शिद दे सामने बिरहा विच आ के पछतावे दे अथरू सटे ते मेरे रब ने मेरे अल्लाह ने कहा ए अथरू कदी कदी निकल दिया लिया मैनू दे दे मैं सुचे मोतियां नू सांभ लैना। मेरी बेनती है बिरहा सुल्तान कह। अगली गल जिस तन विच बिरहा नहीं ओ मसान कह। बिरहा बिरहा आखिए बिरहा तू सुल्तान, फरीदा जित तन बिरहो ना उपजे सोतन जान मसान। मेरी बेनती है बाबा फरीद साहब इस्लामी शरा दी गल कर दे, इत्थे आके कबर दी गल नहीं कर रहे, वो मसान दी गल कर रहे। सोचन वाली गल है क्यों महापुरख कबर दी गल नहीं कर रहे, हालां सारी बाणी च कह रहे ने बोले शेख फरीद प्यारे अल्लाह लगे ए तन खोशी खाक निमाणी गौर करे। महाराज कहने गोर निमाणी सद करे, कबर की गल करते गोरा से निमाणिया बैसन रूहां मल। पर इत कह ना जिस तन च बिरह नहीं पैदा होया वह शमशान है। कदी तुसी देखियो शहर च खास करके शमशान की भूमि छेती ठंडी नहीं हुंदी। जदों इंसान नूं फूकिया जांदा है अंगेठा समेटने आ, एक तां वह बंदा खत्म हो गया। अंगीठा समेटन तो बाद भी किन्ना समा वह जमीन जिहड़ी उह तपश रहिंदी है। कहिंदे सच एवे जिस तन विच बिरहा नहीं एक तां उंजी मर गया जांदे ते दूजी गल मरन तो बाद जिवें अग की तपश निकलदी उहदे अंदरों तपश निकलदी पई वह मसान है। भाई साहब ने पहला शब्द पढ़िया क्योंकि यह बिरह की अवस्था भी है। दूजा सी सेवक की ओड़क निभही प्रीत, यही सी ना जी जीवत साहिब सेवियो अपना चलते राख्यो चीत। मैं लाइव चल रहा मैं एक जरूर खिमा मंग लांगा क्योंकि जदों बाणी वल तुरने आ ना पता नहीं बदो बदी सुरत खिच खिच के बाणी वल जांदी, ये सोखी है ना।
महाराज गुरु अर्जुन साहब का शब्द कहने तेरे सेवक दी ओड़क तक प्रीत निभ गई। भाई साहब पढ़ रहे से मन च आया महां जी तेरे अंगीठे कोल बैठे हां सची मुची तुहाडी निभ गई, तुहाडी निभ गई। ते जिस दिन सन्मान योग भाई साहब भाई जैता जी सीस लैके आए सन कीरतपुर साहब भाई साहब पहुंचते आ, ते ये भी विचों मैं बेनती कर देनी संगत नूं कल भी करांगा कि 21 तरीक नूं चेते रखियो दिसंबर नूं उस दिन गुरु तेग बहादुर जी का सीस लैके भाई जैता जी आनंदपुर आए सन। मेरी खत जोड़ के बेनती है जरूर आया करो क्योंकि उस अस्थान ते बड़ा वड्डा संकल्प लिया गया। वो कला संकल्प नहीं उस सचमुच दृष्टमान होया ते जुग अटल रहेगा। उस धरती ते संस्कार वेले गुरु गोबिंद सिंह जी ने संकल्प लिया पन कीता कि भाई जैता जी उथे कोई बार मुखी सिख लिबास नहीं सी दस रहा। कहन लगे जी ने बहुत सन पर पहचान थोड़ी सी। कहन लगे पिता जी दी चिखा नू अग लगी है सीस नू, मैं ए दी चिखा ते परण करना वा, एहो जिहा खालसा सिरजांगा एहो जिहा सिख सिरजांगा रहिंदी दुनिया विचो लखां विचो पहचानिया जाएगा। ए मेरी बेनती उस दिन भाई साहब जी ने भी जाना है कल, वैसे मैं डिटेल नाल अर्ज करांगा कल नू शाम नू। फिर बेनती है जी सेवक दी ओड़क तक अखीर तक निभ गई। किवें जी? सेवक की ओड़क निभी प्रीत जीवत साहिब सेवियो अपना चलते राख्यो चीत प्यारियो, चलते राख्यो चीत जिउंदे जी परमात्मा जी नू वाहिगुरु जी नू चेते कीता। ते सच्चे वे जदों दुनिया तो पूछ कर लगे उस वक्त चित विच कोई दूजा फिरना नहीं। जिस रब नू मुहब्बत कीती अंतला सवास भी ओदी याद विच ओदी चित नू विच निकलिया। इत्थे थोड़ी जी को उदाहरण पावे अनमत दी है प्रेमी दिन प्रीत ने बदी औड़क तक जी। ते माता जी ने उस दिन कीरतपुर साहिब वचन कहे सन जिस दिन अपने पति दा धन गुरु तेग बहादुर जी दा सीस देखिया सिर्फ सीस आया ते उस वक्त मत्था टेक के कहा सी गुरदेव जी सतगुरु जी तुहाडी निभ गई मेरे ते मेर करियो गुजरी दी भी निभ जाए। सच एवे माता जी जी ओ प्रीत ओड़क तक निभी। ते जड़ी प्रीत है ये शरीर दी कली मुथाज थोड़ा है, ये ढांचा ता दृष्टमान है। बड़े सोने बोल निख सिर मैं अनमत दी उदाहरण देन लगा कि लोग बहुत कट्ठे होए मंसूर नू सवेले सूली चाड़िया जाना है पत्थर भी मार रहे ने पर मैं संखेप कहा इस भीड़ दे विच एक बंदा आया उसने अपनी गोदड़ी विच एक रोटी का टुकड़ा सुक्का लुका के रखे वो सामने आ गया। प्रिंसीपल गंगा सिंह जीवन करना किरण उन्हां दी किताब है उहदे विच उह कहिंदे ने उह कोल आ के कहिंदा है मंसूर नू मंसूर सी ना मैं तेरे तो तीन गल्लां पुछनियां चाहना मैं सारी दुनिया तो प्रश्न पूछे। वह कहिंदा केड़े? कहिंदा तीन सवाल ने दान की हद की है त्याग की हद की है ते प्रेम की हद की है। उस वक्त मंसूर ने कहा प्रैक्टिकल या लफजी? कहिंदा लफजी ते बहुत वारी उसनू कोई पहला गोदड़ी च रोटी पकड़ा गया। मंसूर ने कहा पहले सवाल का उत्तर या रोटी खाधी? उन्हें कहा मैं प्रश्न पूछन आया मैं रोटी खाधी है। उन्हें कहा मेरा तजर्बा एक है क्या रोटी दान दी खाद है? उन्हें कहा दान दी खाद? कहिंदा मैनू किन्ने दिन तो रोटी नहीं मिली लून वाला पानी मिलता है मेरा अंदर भुख नाल सुकिया पिया है पर जे भुखे बंदे नू रोटी मिल जाए ते चेते रखी वर्तमान विच ओदे लई दान दी खाद यही है कि अपने मुंह विच ना पा के किसी नू दान कर दे। मेरे लिए दान दी खाद यही है। अगली गल त्याग दी हद उन्हूं कहिंदा तू नेत्र बंद कर। उह कहिंदे ने नेत्र बंद किते मंसूर अपनी देह विचों निकल गया शरीर चो निकल गया। सवाल करने वाला डर गया भी इहनूं तां सूली चाड़िया जाणा है किते मेरे ते ना दोष आ जाए। जदों उह डरिया मंसूर उठ के बैठ गया कहिंदा याद रखी दुनिया पैसा त्याग दीए दौलत त्याग दीए बाहर मुखी चीजां त्याग दीए दरवेश जो त्यागण त्यावे ते अपनी मर्जी नाल इस तरह शरीर का चोला त्याग सकता है जिवें कपड़े त्यागी दे। त्याग की सीमा है।
मैं अर्ज करा सुनियो अगली गल। उन्हें कहा भी ता दुरुस्त पर प्रेम की सीमा की, प्रेम की हद की है। बड़े प्यारे शब्द उन्हें कह कहिंदा इहदा तजर्बा नहीं अजे। कहिंदा क्यों? कहिंदा कल कतलगाह चावी इहदा मैं उत्तर दे सकना तेनू। कतलगाह विचों सज्जन गया जदों मंसूर दे टुकड़े कीते गए, कहिंदे प्रश्न करने वाला कहिंदा दरवेश मेरे नाल झूठ बोल गया, मेरे सवाल दा उत्तर नहीं दिता। उस वक्त कहिंदे एक टुकड़ा उहदे पैर कोल डिगा, उस चो आवाज आई अनल हक अनल हक। वह डर गया ते प्रश्न करते दे कन्ना विच आवाज गूंजी ओ भोले पुरखा, दान दी सीमा हो सकती है, त्याग दी सीमा हो सकती है, पर चेते रखी जिदन मोहब्बत पै जाए प्रेम दी कोई सीमा नहीं हुंदी। प्रेम वाले तां टुकड़िया विचों भी महबूब नूं आवाजा मारदे। मैं आप नूं इक बेनती करा, चलो मैं घटना तां लै ली क्योंकि गुरु ग्रंथ साहिब जी ने इहदा इक जिक्र कीता जीव दे नाम करके। प्यार दी कोई सीमा है जी? मीन पकर फांक्यो और काट्यो, रांध कियो बहुबानी, खंड खंड कर भोजन कीनो, की यह प्रेम की सीमा है? मैं फिर बेनती की, फिजिकल तौर ते टुकड़े हो गए, उन्हें भुन दिता, साड़ दिता, साड़न तो बाद भी वो कैसी खिच पैदा हो गई कि बंदे दे जिस्म विच जाके भी मच्छी पानी नूं आवाजा मार दिए। चेते रखियो प्रेम की कोई सीमा नहीं हुंदी, उन्हें बनिया नहीं जा सकता। खंड खंड कर भोजन कीनो तो ना बिसरियो पानी ते। गुरु तेग बहादुर जी ने पहला श्लोक ही कहा है, गुण गोबिंद गायो नहीं जन्म अकारत कीन, कहो नानक हर भज मना जे बिद जल को मीन। मैं आप नु बिनती करांगा ओ ओड़क तक प्रीत निभ गए। अगला शब्द सी अमृत नाम निर्मोल हीरा। परमात्मा दा नाम जिदी कोई कीमत नहीं पै सकती, वह निर्मोलक रतन कह हीरा कह। गुर दीनो मनतानी, मनतानी का अर्थ मंत्र। सतगुरां ने तरस करके जिहड़ा परमेश्वर दे नाम दा मंत्र दिता जिन्हों आपां गुरमंत्र कहने, शब्द कह रहे हैं जो सतगुरु ने गुरमंत्र दे दिता उहदी दुनिया के किसी भी हीरे नाल कीमत नहीं पै सकती, वह निर्मोलक है। अमृत नाम निर्मोलक हीरा, गुण दीनो मनतानी डिगै ना डोलै। जिन्हों ओ मंत्र मिल जाए ओ ना डिगदा है ना डोलदा है, डिगै ना डोलै। दृढ़ कर रहे हो जिन्हें नाम अमृत दृढ़ कर लिया, पूर्ण होए तृप्तानी अंदरों पूर्ण तौर पर रज जाता है। फिर भाई साहब जी ने शब्द पढ़िया जिहड़ा हर साल पढ़िया जाता है कि सूरज किरण मिले जल का जल हुआ राम, ज्योति ज्योत रली संपूर्ण थी आराम। मैं पिछले सालों भी अर्ज की सी कि इत्थे बंदा सवास लेके हुंदा है, साढ़े पंजाब च एक लफ्ज वरदे सन कि अज यह बंदा पूरा हो गया। मौत नूं कहिंदे सन पूरा हो गया, यह लफ्ज बड़ा डूंगा सी साढ़े बजुर्गों का। पूरे का अर्थ दी यात्रा मुगी है। नहीं प्यारियो, इत्थे लोग सवासां करके पूरे हुंदे आ, पर आत्मक तौर से संपूर्ण केवल ब्रह्म ज्ञानी हुंदा है। पूरा सिर्फ ब्रह्म ज्ञानी है। यह ब्रह्म ज्ञानी दी शब्द है जिंदे जी। अखीर ते शब्द पढ़िया गया कि गंग गुसाइण गैर गंभीर, जंजीर बांध कर खरे कबीर, मन ना डिगे। जिहड़ी मैं बेनती करनी, मन ना डिगे तन काहे को डराए, चरण कमल चित रहो समाए खड बीती है। थोड़े सिर पर अर्थ आप कर लेने, तो मैं बेनती यही अज करके जानी है जी, जिन्ना समा है भोग भी पाना है। मन ना डिगे तन काहे को डराए। अगली गल जी अज होर सतगुरां मेहर की भी ए होमे च भी बंदा कह देंदा मैं नहीं डरदा किसे तो, मैं नहीं किसे दी परवाह मानदा। अगे भगत जी कहिंदे ने मेरे ये लफ्ज बार मुखी नहीं कि मैं किसे तो डरदा नहीं ते मैं डिगदा नहीं। इहदा कारण इक्को है कि मेरी सुरत वाहगुरु दे चरणा च जुड़ गई है, जिहदे चरणा च मेरा चित जुड़िया वह खुद कदी नहीं डिगदा। यह लफ्ज कले खोमे वाले नहीं। असी कह वेखो असी कहने असी एक गुरु ग्रंथ साहब तो बिना किसी की परवाह नहीं करते। सुनो आंदा ना, असी एक तो बिना किसी नहीं मानते। एक दिन महाराज का शब्द आया, कह लगे कई बंदे सारी जिंदगी च यही खोमे की पंड चुकी फिरदे, मैं एक तो बिना किसी नहीं मानता, खोमे च जिंदगी काट दें। एको एक है सब कोई, खोमे गर्भ व्यापे। खोमे च कही जाते मैं एक तो बिना किसी नहीं मानता, पर गुरु साहब कहते तेरा चेत एक नाल जुड़िया है,
जे तेतनी जुड़िया लफ सिर्फ खोमे दे प्रतीक ने। हुण देखो शब्द भगत कबीर साहब ने कहा गंग गुसाइण, असल च लफज है गुसाई, गुसाई दा अर्थ मालक, धरती दा मालक। यह गुसाइण लफज स्त्रीलिंग है, इहदा अर्थ है मां, कि जिन्हों लोग गुसाइण कहिंदे ने, जिन्हों लोग गंगा माता कहिंदे ने, कहिंदे वेखो इस धरती दी खेड, जिन्हों लोग मां कहिंदे आ, उस मां विच मैनू डोबण वास्ते जंजीरां विच बन के लिया आया। गंग गुसाइण गैर गंभीर, जंजीर बांध कर खरे कबीर, उन्हां नूं उत्थे लियांदा गया जंजीरां च बन के। अगला वचन उन्हां कीता, मन ना डिगै तन काहे को डराए। प्यारे एदू वड्डा मैं कहना नुकता ही कोई नहीं जी, मन ना डिगै, मेरा मन नहीं डिगदा, इन्हे नहीं ढेंदी कला च जाना, ते जे मन कायम है ते तन ने बिल्कुल नहीं डिगना, क्योंकि तन भी उदो डिगदा है जदों मन डिगदा है। मन राजा सुल्तान है ना, महाराज कह रहे ने मन ना डिगै तन काहे को डराए, चरण कमल चित्रहो समाए। मेरा मन नहीं डिगना, जे मन ना डिगया ते तन दे डिगन दा सवाल ही नहीं पैदा हुंदा। ते अगे जी ए मेरे करके नहीं, कहन लगे चरण कमल चित्रहो समाए, मेरा वाहगुरु जी दे चरण कमलां नाल चित जुड़ गया, जिदे नाल चित जुड़िया ओह आप कदी नहीं डिगदा हुंदा। जिन्हों इउं बाणी च कह लो कि तू मेरो मेर पर्वत स्वामी, ओट गई मैं तेरी, ना तुम डोलो ना हम गिरते, रख लीनी खिर मिहार मेरी, ना तुसी डोलना ना मैं डिगना। इत्थे भगत जी कह रहे ने कि मेरा मन नहीं डिगदा नहीं डोलदा, चरण कमलां विच मेरा चित जुड़ गया है। इत्थे एक बेनती होर करांगा, मन की है थोड़ा औखा जिहा ते लगेगा, सारी कहानी ते इहदी है ना जी। इह जिहड़ा शब्द है मन, मन की है, मन तां सिर्फ अंदर दा ओ शक्ति है जिहदे विच संकल्प विकल्प राग द्वेष इह जो कुछ अंदर फुरने पैदा करदे ने, उस पोटली बाहर मुखियों च पोटली कोई नहीं। लफ्ज मैं पोटली वरत रहा, जे पोटली होवे ते बंदे खोल के ठीक ना कर लैन। जिहदे विच संकल्प विकल्प राग द्वेष फुरने ने, उस पोटली नूं मन कहिंदे आ। यह भी कहा जाता है भी वह कई पिछले जन्मां दी भी सारी खेड लैके बैठा हो गया। हजूर सच्चे पातशाह महाराज उन्होंने इत्थे एक बाणी च बचन किया, कहिंदे इहदे तो बिना गुजारा भी कोई नहीं। मम्मा मूल गया मन मानै, मरनी होए सो मन को जानै, मन को मत कोई मन मिलता बिल मावै, मगन भया ते सो सुच पावै। कहिंदे भाई यह मन जिहड़ा है यह सारा, यह जे ये काबू आ गया ते मूल काबू आ जाना। उत्थे फिर सतगुरां ने इस मन की अवस्था दसी है, कहन लगे ये मन जिहड़ा है ये मन शक्ति, ये मन सीओ, ये मन पंच तत् को जियो, ये मन लै जो उन मन रहे तो तीन लोक की बात है। थोड़ी चल जा पखा, वेखो ये की है, ये मन शक्ति, शक्ति का अर्थ है ये ताकत माया। ए मन जदों शक्ति वाले पासे चला जांदा है, सच एवे माया वाले प्रवृत्त हो जांदा है, ते ए माया भी हो जांदा है। ते ए मन सियो दा अर्थ शिव, जदों परमात्मा वाले पासे तुरदा है ते सच एवे कल्याण रूप परमात्मा दा रूप हो जांदा है। ए मन शक्ति, ए मन सियो, सियो दा अर्थ शिव कल्याण रूप, ए मन पंच तत् को जियो, ए मन जेड़ा है सच एवे कि जदों शरीर वाल झुकदा है पंजां तत्तां दे पुतले विच परवरत हो जांदा। ए मन लै जो उन मन रहे तो तीन लोक की बातें कहे। जदों इसे मन नूं कोई चुक के उन मनी तुरिया अवस्था विच चला जांदा है, हकीकत एवे कि उस वक्त ए मन जेड़ा तिन्नां लोकां दीआं बातां करदा है। मैं आप नूं बेनती करां कि जिन्हां नूं आपां जी याद करन बैठे, क्योंकि मैं समा उस हिसाब नाल थोड़ी जी अर्ज कर दिती, उन्हां दे तन छोटे ने, मेरी इस गल नूं ध्यान नाल सुनियो, तन छोटे ने ते जिन्हां ने शहीद करना उन्हां दे तन बड़े वड्डे ने, बाहर मुखी, पर वो तन छोटे होण दे बावजूद इसे करके असीं एक लफ्ज वरतने आ, निक्कियां जिंदां वड्डे साके, लफ्ज असीं भी निक्का वरतने। तन छोटा है पर जेते रखियो, कतल करन वाले शहीद करन वालियां दा तन बड़ा वड्डा है, पर
जेड़ी अडोलता उन्हां छोटे छोटे तना विच है, सच एवे के ओ अडोलता किसे कोल नहीं। मैं बेनती करांगा कि गुरु गोबिंद सिंह साहब सच्चे पातशाह जी दे दोनों लाल धन धन बाबा जोरावर सिंह जी, धन धन बाबा फतेह सिंह जी, हकीकत ए अवस्था उन्हां ते ढुकदी है। उन्हां नूं तन करके डराया गया है, पर मन इन्ने अडोल ने कि तन करके डराण दे बावजूद भी उन्हां दा मन जिहड़ा ना डोलिया है ते ना उन्हां दा मन डिगिया है। थोड़ा जिहा इस बेनती नूं सुणियो, असीं थोड़ा जिहा इतिहास वल। मैं बेनती करांगा, धन गुरु गोबिंद सिंह साहिब सच्चे पातशाह महाराज सरसा दे किनारे हजूर सच्चे पातशाह जी दा परिवार विछोड़ा हुंदा। थोड़ा जिहा इतिहास विचों भी, क्योंकि जो हर साल असीं नेम निभाने इतिहास उही है। हुण सभा चलनियां ने, उही इतिहास चलना है। सतगुरां ने सरसा दे पार करदिआं परिवार विछोड़ा हो गया है। धन गुरु गोबिंद सिंह जी दे सन्मान योग माता जी, माता गुजरी जी, माता गुजर कौर जी, दोनों छोटे साहिबजादे वो सारे काफले तो ये विछड़ गया। ध्यान दिया गुरमुख थोड़ा जिहा, उतों विछड़ जाते हैं। उस तो बाद पहली रात जिहड़ी है, कल एक सिंह कह रहा सी कि आप जी सुनांदे हो कि सीधे सरसा नूं पार किया, निहंग खां दे कोल आए, चमकौर गड़ी चाहे, चमकौर तो बाद माछीवाड़े आए। तुसी बाणे दा जिक्र करदे हो, गल चंगी लगी। कहन लगे जो सरसा पार की, सरसा तां उफान ते सी जी, सरसा दे अंदर हड़ आया सी, उत्थे सारियां दे कपड़े भिजे, सरसा दे पानी ने भी भिओए, ते उत्ते जिहड़ी बारिश पै रही सी प्यारे, उस बारिश नाल भी कपड़े भिजे। वह कहिंदे कितें इतिहास च मिलदा है कि महाराज जी ने बाणा बदलिया होवे, भिजे वह कपड़े जे उन्हां दे ने। ते सन्मान योग बाबा जोरावर सिंह जी, बाबा फतेह सिंह जी ते माता जी, उन्होंने सरसा नूं पार कर लिया है। पहली रात है उन्हां दी जिंदगी जी, मर्ज करांगा साहिबजादियां दी जिंदगी दी, माता जी दी जीवन दी। ये पहली रात है कि जो उन्हां दे नाल अपना कोई भी नहीं, माता जी देखते ने ना पुत्र, ना नूहां, ना सिख, ना सेवादार, कोई भी नहीं, सिर्फ एक मां ते दो पोते ने। पहली रात जिहड़ी तुसी सारे जानते हो, जिन्हों करीम बख्श किया जाता सी, जिन्हों असी अपने अजकल शब्दावली च वरतने कुम्मा माशकी। पहली रात जिहड़ी है सन्मान योग माता जी नूं कुम्मे माशकी ने अपनी झोंपड़ी भी थां दित्ती है। संध्या दा वेला है, वह सचमुच अपना गुजारा दरिया तो आर पार करके लोगों नाल करदा है। सन्मान योग माता जी उन्हां नूं अपनी झोंपड़ी विच लै जांदा है, देखदा है भी सतगुरां दे लाल सर्दी दे नाल ठरदे पए, सीत बहुत सी। मैं अर्ज कीती है, सारी रात ध्यान ना सुनियो, सारी रात छे पो दी रात, सत पो दा दिन चढ़ गया, सारी रात मां जी चलते पे ने, साहबजादियां कुछ खादा नहीं, सारा दिन अज चलदियां हो गया, अज भी कुछ छकिया नहीं। शाम नूं ओ कुम्मे माशकी दी झोंपड़ी जांदे ने ते ओ माता जी दा सन्मान करदा है, पर ओ प्रशादे वास्ते, पिछले साल भी अर्ज कीती, कवि दूना सिंघा डूरिया कथा गुरु सुतन की, उहदे विच ओह कहिंदा लक्ष्मी ब्राह्मणी नूं कोल जांदा है, ओह बजुर्ग है, उहनूं कहिंदा है कि धन गुरु गोबिंद सिंह जी दे मां जी, उहनां दे साहिबजादे मेरी कुल्ली विच आए ने, पर छकाण वास्ते कुछ नहीं। उत्थे शब्द वरतदा लेर दी रोटी पकाई जांदी है, ओह दाल बनांदी है, कुम्मा माशकी लै के आउंदा है, ते ओह शब्द कह दिंदी है कि मैं सवेरे दर्शन करना वांगी। उस रात कुम्मा माशकी माता जी नूं ते साहिबजादियां नूं प्रसाद पानी छका के आप झोंपड़ी च नहीं पिया, जो उहदे कोल बस्तर सन उत्थे उहने विछा दित्ते ने। माता जी झोंपड़ी च ने, उहदी कुल्ली च ने, ते कुम्मा माशकी जिहड़ा उह बाहर पिया होया है। पर उहदे चित च तूफान उठिया होवेगा कि जिस सतगुरु दे लाल जेड़े साहबजादे कदी जमीन ते नंगे पैर नहीं चलते,
अज उन्हां नूं झोंपड़ी विच सौणा पै रहा है। रात बतीत हुंदी है, सवेरे दिन चढ़दा है। तवारी कहिंदी है कि कुम्मा माशकी उन्हूं फिर गंगू मिलदा है। थोड़ा जा नाम च फर्क है, चलो जो साड़ी रवायत चा दी है गंगू मिलदा है। उन्हूं दस्या जांदा है कि साहिबजादे ते माता जी मेरे घर च ने। गंगू माता जी नूं आ मिलदा है। वह लक्ष्मी ब्राह्मणी सवेरे फिर माता जी ते बच्चियां लई साहिबजादियां लई भोजन तैयार करके लियांदी है। ते माता जी खुश होके कुम्मे माशकी नूं भी पैसे देंदे आ प्यार नाल, मजदूरी नहीं। वह तो कहिंदा मां जी असीं तुहाडा परउपकार नहीं भुल सकदे। उस तो बाद माता जी कोल पंज चूड़ियां ने सोने दियां। माता जी वह चूड़ियां उस लक्ष्मी नूं देंदियां ने। मैं माता लफ्जी लफ्ज वरतां, माता लक्ष्मी नूं देंदियां ने क्योंकि उन्हें सेवा की। एक गल होर, सेवा करन वास्ते भावना की लोड़ हुंदी है, सेवा करन वास्ते सहूलतां की लोड़ नहीं हुंदी। जे असीं कहीए सेवा तां हो सकदी आ साडे कोल सहूलतां होण, उस कोल तां भाई जी झोंपड़ी है, उस कोल कोई पलंग नहीं, उस कोल कोई ज्यादा साजो समान नहीं। ते जिहड़ी प्रसाद पानी छकान लई माई लक्ष्मी आ रही है, प्यारे चेते रखियो उहदे घर विच वी 36 प्रकार दे भोजन नहीं। कुम्मे माशकी कोल ते उस माई दे कोल सिर्फ भावना है। ते प्यारे जिथे भावना होवे, आप सारे जानदे हो कि भावना वाले सिख दी कोदरे दी रोटी विच वी दुध है। प्यारे जिथे भावना कोली उत्थे 36 प्रकार दे विच वी जहर है। दोनों की भावना है। माता जी उतो फिर गंगू लैके जाता है। पड़ां तो वक्रे वक्रे आप रस्ते पिछले साल भी दसे, वह अपने पिंड लै जाता है। वह बेईमान हो जाता है, रात रखता है, रात को मोरां वाली खुरजी चुकता है। माता जी देख लेंदे पर वक्त की नजाकत को पहचानदे चुप ने। सवेरे जो उन्हें पूछा जाता है कि गंगू कि तू पैसे तू खुरजी सांभ ली, मन सी बेईमान। हुण फिर देखो दोनों मनां दी अवस्था की है। कुम्मा माशकी ते गंगू दा मन, गंगू दा मन ते भाई मोती राम दा मन। भाई मोती राम दा अंदर ते दीवान सुच्चा नंद दा अंदर, दीवान सुच्चा नंद दा अंदर ते दीवान टोडरमल दा अंदर। किन्ना फर्क है जी सारिआं विच। इह सारे इस घटनाक्रम नाल जुड़े हुए। उस वक्त वह बहाना भार रहा सी। जदों माता जी ने कहा भी तू दौलत सांभ ली, वह फिर इक्को दम बोल उठिया, जी देखो तुहानू रखदा कौन है, मैं तुहानू अपने घर रखिया, प्रसाद पानी छकाया, मैं तुहानू रात बिस्तरा दिता, मैं तो हुकूमत तो भी बाकी होके काम कर दिता, तुसी मैनू रखण का यह इनाम दिता कि मैनू ही तुसी चोर थाप दिता है। माता जी ने कहा नहीं गंगू तेन चोर नहीं कहा, सिर्फ यही कहा है कि जे तेरे खुरजी हाथ लगी तू संभाल लीए ना। प्यारो रौला पाता पिंड दे चौधरी को चला गया। पिंड दा चौधरी वह आया, माता जी ते साहिबजादे अंदर बैठे हुए सन। उस वक्त उस चौधरी नू नाल लेके चौधरी दे कुछ बंदे साहिबजादे ते माता जी को रो गए। वह चौधरी नू नाल लेके मुरिंडे आ गया। जानी खां ते मानी खां नू आके दस्या है। ये मुरिंडे तो उत्थे पहुंचदे आ। माता जी ते साहिबजादे मुरिंडे लियांदे गए आ। प्यारो मुरिंडे तो बाद सरहंद आउंदे आ। इतिहास च एक मैं अज होर गल पढ़ी कि ज्ञानी ठाकुर सिंह गुरुद्वारा दर्शन च लिखदे आ कि जदों साहिबजादे मुरिंडे आ गया, एक जना जानी खां मानी खां उहनां च एक जना साहिबजादियां कोल, दूजा सरहंद आउंदा है। गंगू वह वापस तुरन लगदा है ते वह फिर कहिंदा जी मैनूं इनाम दिओ जिहड़ा मेरा इनाम बनदा है। ते उस वक्त ज्ञानी ठाकुर सिंह गुरुद्वारा दर्शन च लिखदे आ 100 रुपया दिता। वह कहिंदा जी इहदी कीमत 100 रुपये, तुसी इन्ने दिन घेरा पाया गुरु गोबिंद सिंह जी नूं तुसी पकड़ नहीं सके, तुसी मेरे वल देखो, मैं उहनां दी माता ते उहनां दे साहिबजादे उहनां दे पुत्तर तुहानूं पकड़ा दित्ते, इहदी कीमत सिर्फ 100 रुपया। उत्थे ज्ञानी जी लिखदे ने उहने फिर 100 होर दिता, उहने पकड़ाण दा सिर्फ 200 रुपया लिया। उस वक्त इत्थे फिर वजीर खां आ चुका सी जी साहिबजादियां नूं,
जदों रिपोर्ट मिली फिर मुरिंडे तो लिया गया। एक स्रोत यह भी कहता है कि मुरिंडे तो लिया लग्या साहबजादियां दे खत्थां विच कड़ियां लाइया गई, पैरां च बेड़ियां पाइया गई। जदों सरहंद च प्रवेश कीते ते लोग देख रहे सन, सारे साहबजादियां वल माता जी वल देख रहे सन। जदों सरहंद पहुंचदे आ ते इतिहास कहिंदा है कि सुचानंद भीड़ विचों अगे आउंदा है, रस्ता बनाया जांदा है, सुचानंद आ रहा है। मानसी कि शायद यह कोई मदद करन वाला है। प्यारो वो अंदरों दिल का खोटा उन्हें साहबजादियां नूं ठंडे बुरज उत्ते जो हकूमत का हुक्म सी उहदी पालना करा के ठंडे बुरज विच कैद कर दिता। मैं बेनती करा जी, आउण वाले दिन आ रहे ने, इसलिए कोई लफ्ज ही कोई नहीं जी, कोई हर शब्द बौना पै जांदा है, ना खाण नूं ना कुछ पाण नूं। जिहड़े कपड़े ने माता जी दे कोल बस ओही ने गठरी विच बज्जे खोए, साहिबजादे ठंडे बुरज ते रखे जांदे आ। प्यारो तीन दिन ठंडा बुरज, तीन दिन की कचहरी, इस तो इलावा जिहड़े तसीहे दिते गए साहिबजादियां नूं, क्योंकि उन्होंने लालच भी दिते आ, उन्होंने तसीहे भी दिते आ। ते मैं आप नूं बेनती फिर उसे शब्द की करांगा, प्यारे हो उमरां छोटियां ने, तन दा आकार छोटा है, पर जिहड़ी अंदर वाली सुरत परमेश्वर नाल जुड़ी है वह इन्नी क अडोल है। ना तो साहबजादे समय का प्रभाव कबूल रहा, ना वो बंदियां दा प्रभाव कबूल रहा, ना वो डर दा प्रभाव कबूल रहा, ना वो पैसे दा प्रभाव कबूल रहा, क्योंकि चीजा बड़ा प्रभाव पांदियां कि जदों इंसान किते जाए ते लोग सारे ओहो जे होण। एक बंदा कहे जी तुसीं आ गल साडी मान लो, दूजा कहे मान लो, कई बारी बंदा मोह दे विच आ के समय दा प्रभाव कबूल के भी डोल जांदा है, कई बारी बंदा स्थान दा प्रभाव भी कबूल रहिंदा है। मैं बेनती करांगा कई बारी इंसान लालच दा प्रभाव भी कबूल रहिंदा है, पर साहिबजादे उत्ते ना समय दा प्रभाव पिया, ना स्थान दा प्रभाव पिया, गुरमुखो ना उन्हां उत्ते लालच दा प्रभाव पिया। जदों उन्हां नूं कचहरी विच पेश कीता गया, आप सब नूं पता है दरवाजा छोटा खोल दिता, खिड़की खोली, साहिबजादे अंदर जांदे आ, उत्ते फतेह बुलांदे आ, ते उत्ते फिर सुचानंद खलो के पुछदा है तुसी कौन हो, क्योंकि पता तुहानू है वह कचहरी विच गुलाम जमीर वाला, तुसी कौन हो। ते उत्थे फिर साहिबजादे बड़ा प्यारा उत्तर दिंदे आ, कहन लगे गोबिंद सिंह के पूत हैं, माता गुजरी पाहे जोरावर सिंह फतेह सिंह नाम हमारे आए। गुरु गोबिंद सिंह दे बेटे खां, माता गुजरी साडे नाल है, इन्हां दा नाम जोरावर सिंह मेरे वीर, मेरा नाम फतेह सिंह है, जोरावर सिंह फतेह सिंह नाम हमारे आए। हुण भाई साहब कह रहे सन क्या गया तुहाडे पिता जी नूं मार दिता, भरावां नूं मार दिता, नहीं प्यारियो, अडोल सुरत अडोल अंदर उन्हां नूं डरावा भी दिता गया, वह फिर भी बिल्कुल अडोल ने। उन्होंने कहा नहीं, जिवें सुनिया साडे पिता नूं साडे बजुर्गां नूं साडे भरावां नूं कोई मार नहीं सकता। फिर प्यारियो जिहड़े तसीहे दिते गए नीयां विच चिंदा, ते हर साल मैं बेनती करना, सीत चल रही सी, हवा ठंडी सी, कोई अंगीठी ने कोई कपड़ा नहीं, सिर्फ एक मोती राम मेहरा है जिहड़ा अंदरों भावना लेके बैठा है। वह दुध प्यान जरूर हुंदा है, उन्हें पुन कमा लिया लाला नूं दुध पिया के, पर उस चलदी हुई तेज हवा विच अत दी सीत विच बूंदा बांदी विच साहिबजादियां नूं खमचियां मारियां जांदियां ने। सच गलीलियां दा जिक्र हुंदा है, मैं हर साल कहना कि पलीतियां दा जिक्र हुंदा है, ते इतिहासकार कहिंदा ये खमचियां नाल मार रहे ने, कहिंदे ये तां ओह फुल ने ओए जिहड़े धुप्प दे विच ज्यादा समां नहीं सन खलोंदे खुंदे, तुसीं सर्दी विच खड़ियां करके इहनां उत्ते खमचियां दा मार रहे उहनां नूं। इत्थे फिर नवाब मलेरकोटला हुंदा है जिहड़ा हा दा नारा मार के जांदा है, फिर इन्हां नूं डराया जांदा है, धमकाया जांदा है, हर तरह के तसीहे देण दे बावजूद भी साहिबजादे उस तरह अडोल ने। फिर फतवा लाया जांदा है जे नहीं मानदे इन्हां नूं जींदे जी नीयां दे विच चिण दिता जाए। आखरी रात सचमुच
मैं कई बार सोचना इतिहास में जो पढ़ने हाँ कहना सौखा है। धन गुरु अर्जुन देव जी की जिहड़ी आखिरी रात सी शहादत तो पहला दी भाई गुरदास साहब ने रमजवी तरीके नाल कहा रहिंदे गुर दरियाओ विच मीन कुलीन खेत निरबाणी दर्शन देख पतंग जो ज्योति अंदर जो समाणी। अखीरली राग तो ना कहा कि गुरु अर्जुन देव सवेरे शहीद होना है तन सारा अग नाल झुलसिया होया है ते मारे सारी रात सिखां नूं उच्ची उच्ची जिहड़े नाल गए उपदेश इस तरह दे रहा जिवें पपीया पुकारदा पिया है। गुरु उपदेश ना विसरे बाबीए जो आख वखाणी। दूजी गल 10 नवंबर 1675 का दिन है ये भी रात बड़ी दर्द भरी है। मेरी बेनती सुनियो एक लाहौर दूजी दिल्ली के इन्नी दर्द भरिया दिन तीन सिखां नूं सारा दिन तसीए दे के आरा चला के देग चो बाल के रूह च लपेट के शहीद किया तिना नूं धन गुरु तेग बहादुर महाराज जी ने अपने नेत्रां नाल देखिया। 10 नवंबर की जिहड़ी रात है वो बड़ी कष्टमई रात कह सकने हैं जी पिंजरे च सारी रात। अज मैं बेनती करा कि उसे गुरु तेग बहादुर जी दे फिर सुनियो गुरु अर्जुन देव महाराज जी की वह रात गुरु अर्जुन देव सच्चे पातशाह तो बाद उन्हां दे पोते गुरु तेग बहादुर जी की वह रात लभ सुनियो ध्यान नाल लाहौर की धरती ते गुरु अर्जुन देव जी की वह रात दर्दमई शरीक तौर पर कह रहे हैं। दिल्ली की धरती ते गुरु तेग बहादुर साहब जी की वह रात गुरु अर्जुन देव के पोते की ते अज सरहंद की धरती ते गुरु तेग बहादुर सच्चे पातशाह दे दो पोते बाबा जोरावर सिंह ते बाबा फतेह सिंह की रात है। हुण ये रात कैसी है शमकां मारियां हुई ने निशान पए हुए आ फतवा जारी हो चुका है कि इन्हां नूं नीयां दे विच चिण दिता जाए। आप जी नूं पता होना उदों किले दे विच ही सब कुछ सी जी कचहरी भी किले विच सी नीयां भी किले दे विच बनाईयां गईयां बुरज भी किले दे विच सी कि जे ना मने इन्हां नूं जिउंदिआं नूं नीयां विच चिण दिता जाए। उह रात मात गुजरी जी ने अपने लाला नूं रज के मुहब्बत कीती अपना जो कुछ सी इन्हां दे अंदर रहमतां वरता दित्तियां। सवेरे दिन चढ़िया लोग कट्ठे हो गए कुछ सरोते भी कहिंदे ने टोडर मल उदों नहीं इत्थे उह बाहर गया होया है। जो वापस आता पता लगता शहादत का वह भजदा बचाने लई पर उजो तक यह शहादत हो चुकी सन भाणा वापर चुका से साहबजादे तुर लगते आते माता जी कहिंदे ने मां जी अज असी चले हाँ फतवा सानू लग चुका है। याद रखियो ये बचपना नहीं केवल आम तौर पर चलो कई विद्वाना ने क्या भी दुकाना बनाईया खड़ौणिया दिया मठियाई दिया कई दित्तियां वह वेखन लई कि बचपना है नहीं बचपना नहीं प्यारियो ये साडे बाबे ने कहिंदे मां जी अज फतवा लग गया है कल दा अज उन्हां चिन्नियां चिन देना है असीं वापस नहीं आउणा। मां जी सीने ना ला कहिंदे ने पुत्तर वेखो भावें असीं बैरागमी शब्द कहिंदे आ जो ये पता लगा भी सवेरे नीयां चिने जाना है फतवा लगा होया है ते की दादी दे मन च किसी भी नुकरे भय ते मोह ना दी चीज कोई नहीं प्यार है भय ते मोह ना दी कोई चीज नहीं। मात गुजरी जी तुरदिया कहिंदिया सीने ना ला के पुत्तर मेरे बच्चियो बस एक गल चेते रखियो अपने दादे वल ते अपने बापू वल ध्यान जरूर रखियो। तुहाडे दादा जी गुरु तेग बहादुर साहब ने तुहाडे पिता जी गुरु गोबिंद सिंह जी ने प्यारो किते किते नहीं इतिहास मिलदा यह शब्द वरत्या होया किसे तरीके नाल मेरे बच्चे बचा दिओ किहड़ी दादी जिहड़ी कहिंदी पई है कि बच्चियो मौत नूं वर लिया जे पर डोलियो ना जो तुर लगे अल्लाह यार खां योगी ने उस शेर विच कहा कहन लगे तैयार कर दिते तैयार करके कहा जाने से पहले आओ गले से लगा तो लू कि चढ़ दी कला वाला बोल के जाने से पहले आओ गले से लगा तो लू केशों को कंघी करूं जरा मुंह दुला तो लू
प्यारे से सरों पे नन्ही सी कलगी सजा तो लूं, मरने से पहले तुमको दुल्हा बना तो लूं। केड़ी दादी जी शब्द वरते, छोटे छोटे बाबा फतेह सिंह जी कल आप जन्मदिन मनाना थे, आप सचिमुच जन्म की कथा करा। ए ओ मां जी ने 2 साल दे, क्योंकि बाबा फतेह सिंह जी सब तो छोटी उम्र दे ने सिखां विच जिन्ना ने अमृत पान कीता है। फिर सुनो आनंदपुर साहब दी धरती ते सब तो छोटी उम्र दे बाबा फतेह सिंह जी सन जी जिन्ना ने अमृत पान कीता। हजूर सच्चे पातशाह महाराज उन्हां दे महल साडे सन्मानयोग माता जीतो जी जदों चलाना कर गए, किन्नी उम्र है जी? उंज वैसे इतिहास करता 5 दिसंबर 1700 कहिंदे पए माता जीतो जी दे चलाने, कई 2.5 साल शब्द वरदे ने साहिबजादे दी उम्र दा। पर मैं बेनती करांगा छोटी जी उम्र, इस उम्र विच तां बच्चा अपनी मां दी गोद चों नहीं निकलदा, पर जिस दिन संस्कार करके आए उस रात जदों वार वार मां नूं लभिया दुध नूं लभिया ते ताडी सोहन सिंह सीतल कहिंदे सन कि माता जी ने उस दिन दुध दा कटोरा ते रोण दियां पूणियां सराहणे रखियां सन। जदों साहिबजादा जी उठ के रात नूं मां नूं लभदे सन ते दादी पूणियां दुध दियां भिओं के अपने पोते दे मूंह विच पा दिंदी सी दुध चुंघण वास्ते। अज तुरन लगी ते मां जी ने शब्द कहे, बेटा जाने से पहले आओ गले से लगा तो लूं, केसों को कंघी करूं जरा मुंह दुल्हा तो लूं, प्यारे से सरों पे नन्ही सी कलगी सजा तो लूं, मरने से पहले तुमको दुल्हा बना तो लूं। साहिबजादे जाते हैं माता जी तो देखते हैं, जिन्नी देर तक उन्होंने पवित्र शरीर दिसदे पया उत्थे जाके किले दे विच सब कुछ वापरिया, उत्थे जाके फिर ओही रट कि तुसी इस्लाम कबूल करो तुनू आ मिलेगा आ मिलेगा। अगू उत्तर सी नहीं, उन्हें क्या जे नहीं ते अज मिट जाओगे, जे नहीं ता अज वजूद खत्म हो जाएंगे। उस वक्त साहिबजादे बोले, सच को मिटाओगे तो मिटोगे जहान से। तुसी सानू मिटाना चाहते हो, तुसी अज खुद तैयारी कर रहे हो अपने मिटन की। सच को मिटाओगे तो मिटोगे जहान से, डरता नहीं अकाल किसी शहनशाह की शान से, उपदेश अपना सुन लो जरा दिल के कान से, कह रहे हैं हम तुमको खुदा की जुबान से। तुहानू असी रब दी बोली च बोल के कह रहे हैं कि तुहाडा अंत आ चुका है, तुसी मिटन लगे हो। फिर जी जो भाणा वापरिया बिल्कुल नीयां च साहिबजादे खड़ा रहे हैं। मैं फिर बेनती करांगा क्योंकि असी नीयां दा जिक्र करने हैं ना, साहिबजादियां नूं नीयां च शाशल वेग ते वाशल वेग आए आ, उन्होंने नीयां च खड़िया कर दिता, खड़िया करके नीयां च लगे आ। आप सब नूं पता है कि उन्हां दे जिवें आपां लकड़नी चिंदे पहलां विच कंध दे चिंदे सन, इसे तरह जिथे जिथे शरीर की स्पेस सी उत्थे बिल्कुल छोटिया छोटिया इट्टां ला के पूरे का पूरा, मैं यूं कह लां जिवें सरिये का पिलर नहीं बंदा खड़ा करदा, कहना सौखा है जी नीयां च चिन्ह दिता। चलो उसाखी करते दूजे तरह बनांदा है ना जी, फिल्म वाला भी एक पिछे नी ओ नीयां विच चिन्ना, इहदा मतलब जिहड़ी नीक है जे विचो थां ए लत्तां दे विचो स्पेस है ते उहनां लत्तां दे विच भी इट्टां फिट कीतियां ने, ओ नीयां विच चिन्ना आया नीयां विच। मैं फिर बेनती करांगा जी, नींह भी जिवें कोई चीज चिनी जांदी है, कोई लक्कड़ चिंदा है, कोई सरिया चिंदा है, उस तरह साहिबजादियां नूं खड़िया करके नीयां दे विच चिन लग पए आ। कहने चेहरे जिहड़े ने उह ढके गए, जदों चेहरे ढके जांदे आ इक्को दम नींह कंध टुटदी है काड़ काड़ करके, साहिबजादे बेहोश ने, क्योंकि शरीर दा ते धर्म ही है ना जी, वह बेहोश ने। उस तों बाद इतिहास साडा कहिंदा है कि साहिबजादियां नूं फिर एक वारी कहा, अजे मौका है, उन्हें कहा नहीं, कहिंदे ते नहीं ते सामने तुहानूं ज़िबा कीता जाएगा। अल्लाह यार खां जोगी दे शब्द ने कहिंदा, हम जान दे के औरों की जाने बचा चले। वाहिगुरु एडी वड्डी भावें उहदा तखैयल है पर सच्चाई सिद्धांत है,
हम जान दे के औरों की जाने बचा चले, सिखी की नींव हमें सरों पे उठा चले, गुरियाई का किस्सा जहां में बना चले, सिंहों की सल्तनत का पौधा लगा चले, गद्दी तो तख्त बस अब कौम पाएगी, दुनिया में जालमों का निशान तक मिटाएगी। दोना साहबजादियां नूं धन धन बाबा जोरावर सिंह जी, धन धन बाबा फतेह सिंह जी, माता जी नूं तो नजर नहीं आ रहा, भीड़ है, शरीर छोटे ने, पर मैं जिथों गल शुरू की तन नूं खत्म करन वाले आ गए ने, उत्थे उन्हां ने कहा भी जिहदा मन अडोल होवे उहदा तन नहीं जांदा, हुणे पढ़िया ना, कहिंदे ने मन अडोल होवे तन डरदा नहीं, ते सच इहवे तन डर नहीं रहा, पर वह जिहड़े वड्डे तना वाले ने जिन्हां दे मन कमजोर ने, वह साहबजादियां नूं अपने गोडियां विच लैके बाबा जोरावर सिंह जी नूं, बाबा फतेह सिंह जी नूं ज़िबा कर दिता गया। मैं फिर बेनती करा, सारे इतिहास पुराने स्रोत यही ने जी, ज़िबा किया गया है। उंज मैं आप जी नूं कहा सी कि एक साडा इतिहासक स्रोत जिहड़ा है वह यह कहिंदा है कि धन धन बाबा जोरावर सिंह जी उन्हां दे सवास शरीर विचों पहलां निकल गए सन, बाबा फतेह सिंह जी उन्हां दी शाहराह कट दित्ती गई सी। मैं कहना एडा जुल्म जी, शाहराह कट दित्ती गई गर्दन कोलों, पर उन्हां दे खून निकलदा रहा जमीन ते, 12.5 मिनट दे करीब, 12 मिनट उन्हां दा तन हिलिया, उदू बाद शरीर बिल्कुल शांत हो गया सी। जोरावर सिंह जी के प्राण, जोरावर सिंह जी के प्राण खंडे के साथ बेग छुट गए, आध घड़ी फतेह सिंह जी चरण मारते वे, अद्धी घड़ी 12 मिनट 12.5 मिनट अद्धी घड़ी उन्होंने पैर हिलते रहे, माता जी बुरजते ने, कुछ स्रोत केंद्र ने टोडरमल जाके दसिया, कुछ सेवक दसिया, पर हकीकत वे सन्मान योग माता जी ने भी शहीद किया गया है। जुल्म करने वाला आज कहो जी बजुर्ग सन, जिहड़ा बच्चे ते तरस नहीं करता वह बजुर्ग ते करूगा। इधरों दोनों साहबजादियां दे जिहड़े शरीर ने, आपनू पता हुण हंसला नदी इत्थे सी, इत्थे जी किले कोल, उत्थे फिर साहबजादियां दे तन सटे गया, कोई सांभण वाला नहीं, सारे लोग अपने घरां नूं चले गए। गुरमुखो ओ सतगुरु जिहदे तीरां नूं भी सोना मड़िया है, ते साडी रवायत कहिंदी है तां मड़े है कि इस तीर नाल कोई जख्मी हो जाए तो उहदा इलाज करा दिओ, इस तीर दे नाल जे किसी की मौत हो जाए उहदी अंतम रस्म का प्रबंध कर दिया जाए। पर तवारीख देखो कैसी, अज असी उन्हां दी बदौलत बैठे हां। गुरमुखो साडे च जोतां तां बलदियां ने जे ज्योति स्वरूप कायम है, ते साहिबजादियां दे शरीर बाहर ने, माता जी दा शरीर बुरज कोल है, कुछ कहिंदे उत्थे खिच के लै सन हंसला नदी कोल, टोडर मलाउंदा है, पता लगदा गुरु कियां साखियां विच उहदे छोटे भरा दा जिक्र भी कीता, टोडर मल दा पिंड काकड़ा, वह आंदा उन्हूं पता लगता दबाहो ताई दौड़दा है, पता लगता भी दोनों गुरु गोबिंद सिंह दे लाल शहीद कर दिते गए। वह फिर वजीर खां नाल अपनी अप्रोच करता है, आ जिहड़ी थां है तुहानूं पता है अत्ते वाली पिंड दे वसनीक तुसीं बैठे हो, यह चौधरी अत्ते दी थां है। वह कहिंदे ने हाँ संस्कार तुसीं कर सकदे हो, जिन्नी जमीन ते तुसीं संस्कार करना है इन्नी जमीन तुहानूं सोना सोने दियां मोहरां नाल ढकनी पएगी, सोने दियां मोहरां, ये तां कहा जांदा जी टेढ़ियां मोहरां ला के। प्रिंसीपल सतबीर सिंह ने करी उस वक्त दे कई करोड़ दा जिक्र किया, इन्ना बनता, पर चलो ये भी साडे मन दे ख्याल ने प्यारिओ। मैं तुहानूं शुरुआत च कहा सी कि पदार्थक तौर ते इह सोने करके बड़ी कीमती है, पर शहादत दे तौर ते प्यारिओ इह गुरु गोबिंद सिंह ते माता जी दे अस्त इत्थे पए ने, बड़ी कीमती जमीन है जिथे आपां अज बैठे हां। साहिबजादियां दे शरीर टोडर मल नूं कहा गया भी तू संस्कार कर सकना। मोती राम मेहरा जी आए, दीवान टोडर मल जी आया, ते माता जी दा इशनान
दीवान दे घर विच जिहड़ियां इस्त्रियां बीबियां ने उन्हां ने कराया है। हंसला नदी च किहड़ा कोई घर लैके गया। सच्ची मैं केरी सोचना गुरु गोबिंद सिंह जी, ना तो तुसीं पिता दे धड़ नूं लांभू लाया, ये दुनियावी जी गल है उंज, गुरु लई कुछ नहीं, पर प्यारिओ बड़ी वड्डी गल है, ना तो पिता जी दे धड़ नूं लाया, लखी छावण जा रहे ने घर फूक दिता, वड्डे साहिबजादे सामने शहीद होए, ना इशनान कराया ते ना लांभू लाया। अज याद रखियो चारे पुत्तर, पंजवें पिता जी ते छेवी मां, छियां दे किसे संस्कार विच गुरु गोबिंद सिंह ने लांबू नहीं लवाया लाया सवाए केवल चीज नूं किसे पुत दा। अज मैं केवी सोचना कि भावे घर चो बजुर्ग भी किते चला जाए, बच्चे प्रदेश चो, एक गल कहिंदे ने कोई दिन रुक जाओ ए जाना सब ने वे बच्चियां नूं आ लैंदे दादा है पड़दादा है एक बारी देख लैण। मैं कहना सतगुरु जी कोई लफ्ज नहीं साडे कोल माली, तुसी तां अपने किसे बच्चे नूं इशनान भी नहीं कराया ते उहदा संस्कार विच भी नहीं शामिल होए। इशनान करांदा पे टोडर मल, उस दे घर दीआं बीबीआं उत्थों, फिर बिबान गढ़ जिहड़ा तुहाडा स्थान है जी इत्थे, उत्थों चुक के कि कोई सिख नहीं। अज मैं सोचना लखां दी गिनती च आ रहे ने, जिदन संस्कार होया उदन तां चेन चार जने सन जी, चार पंज जने, उन्हें अपने नौकर लाए, अपना भरा लाया, मोती राम आया, उन्हें चंदन दियां चिखां चुनी जी, वाकई चुनी चंदन दी आम नहीं, इत्थे फिर लिया के उन्हें ऐस रुक जिधर जिस तरह आपां बैठे हां जी, जो इतिहास कहिंदा इस तरह ऐस थां ते चिखा चुनी, जिस तरह मां नाल किलियां च सौंदे सन, जिस तरह मां नाल झोंपड़ी सुते सन, जिस तरह मां जी दे नाल ठंडे बुरज सुते सन, उसे तरह लकड़ां चिण के खब्बे ते सज्जे दोनों नूं पा के चंदन पाया, घ्यो पाया, ते टोडर मल ने सतगुरां दे लालां दा संस्कार अपने हाथी कीता। इस जगह ते बैठ के दूर खड़ा हो गया, उन्हें इतिहास कर कहिंदे उस बंदे ने गुरमत अनुसार सब कुछ, इत्थे वे सतगुरां दे लालां दा संस्कार होया। मैं बेनती करा कि गुरु गोबिंद सिंह, एक घटना कोई छोटी नहीं जी, वड्डे लड़के शहीद होया, पर छोटियां लई किन्ना अंदर उतावला सी, खबर लैके आओ। मेरी इस बेनती नूं सुनने नूं कमजोरी च नहीं ले जाना, इहनूं पत्थर दिली च नहीं ले जाना। राय कल्ले कोल बैठे आ कहिंदे आ सुणिया है कि सरहंद कुछ वापर गया है, सम्राट ने ना सब कुछ, कोई खबर नूरा हुंदा है उस सरहंद विचों सब कुछ देख के सुन के जांदा है। धन गुरु गोबिंद सिंह साहिब सच्चे पातशाह राय कल्ले कोल बैठे आ, वो आ के खबर दिंदा महाराज आ कुछ वापरिया, सतगुरु सुनी जांदे आ, सिखां दे नेत्रां विच नीर है। प्यारिओ मैं फिर कहांगा इहनूं टेंदी कला च ना लिजायो, बिरहा नूं ते मोह नूं नखेड़ के रखियो, ये अखां दा पाणी। ते मैं सच कहना जिस सिख दे हिरदे विच पै भावनी ते बिरहा दा साहिबजादियां लई इक अथरू भी निकल गया ना, उहदे सारी जिंदगी दे दुख दे अथरू मात गुजरी पूंज देवेगी। उत्थे सुनेहा मिलदा चुप वरत गई, राय कल्ला बैठा सतगुरु सुनी गए ते प्यारे ओ साडा इतिहास कहिंदा है नाल ही काही दा बूटा, वह बूटे नूं खरोची गए जदों ने सारी दास्तान सता दित्ती भी इस तरह शहीद किया, बूटा पट के कहिंदे ने जाओ राय कल्या अज जालम राज दीआं जड़ां पट दित्तीआं ने, सचमुच उदन पट्टियां गईआं। प्यारिओ ओ शब्द मैं हर साल कई वारी सलाना प्रकाश शिमलवी, वह कहिंदा सरहंद चो सुनेहा मिलिया कि लाल टुर गए, प्रकाश शिमलवी सी कवि, सरहंद चो सुनेहा मिलिया कि लाल टुर गए, दोवें शहीद हो गए नौ निहाल तुर गए, सूबे ने कंध दे विच नपीड़ दिते, कोमल शरीर इट्टां विच पीड़ दिते। ये सुनेहा मिलिया सरहंद चो सुनेहा मिलिया के लाल तुर गए, दोवें शहीद हो गए नौ निहाल तुर गए, सूबे ने कंधां दे विच कंध विच नपीड़ दिते, कोमल शरीर इट्टां दे विच पीड़ दिते। सुन के ओ गल सारी मुस्करा के उठिया,
उस बादशाह ने नूरे कुल आके पुछया, तू रूबरू से ओथे? कहिंदा गुरु गोबिंद सिंह पुछ दे, तू रूबरू से ओथे कोई कैर ना कमाई? तू साफ साफ दसी कोई कैर ना कमाई? कह लगे कोई खिंज ते ना केरी, कोई आ ते ना कड़ी, मेरे लाला ने कोई उच्ची साथ ना कड़ी। फिर बिनती है, तेसी दे नाल लगी जद सट सी करारी, मेरे फतेह ने उच्ची कोई चीख ते ना मारी। ए भी कहन दा अंदाज वखरा सी, जो उसने बजाया वो साज वखरा सी। तन गुरु गोबिंद सिंह सुनदे आ, मैं बिनती करा फिर, एक ता बूटा पटिया, दूसरा असली बूटा उदो जड़ पट के रख दिती जो गुरु गोबिंद सिंह जी दी लो कलम चली है। लो कलम चली फिर सतगुरों ने जफरनामा सी हर साल कहने, चाह शुद्ध के चू बचगा कुछ दें चार, के बाकी बेमा दस्त पेची दा मार। क्या क्या रह कह लगे के आतिश दुमारा फरोसा को नहीं, की होया चेरी मर्दानगी नहीं, तो चार चिंगियाड़ियां बजा दतिया ने, चे मर्दी के आकर खमोशा कुनी, के आतिश दमारा फरोजा कुनी, तो एडा वड़ा लांबू ला बैठा है चार चिंगियाड़ियां बजा के। उस सतगुरु सच्चे पातशाह धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जिन्हां दे लाला ने इत्थे शहादत दा जाम पीता, आप हर साल हाजरी भर दे। बस अखीर ते पिछले साल एक मैं गल कही सी, वह मैं रिपीट कर देंगा, सारिया चेते आ जाएगियां साके दियां। करतार सिंह बलगण उन्होंने उहदे विच कहिंदा, कलगी धर दियां पाईए बातां, जिन्हें दे पुत्रां दियां दातां, दे चो कढ़ियां नेरियां रातां, महले महंगे मुल लियां प्रभातां। सिंगा चलिया आनंदपुर शहर, उथे वगदी सरसा नहर, आखी तेनू पै जाए कहर, तेरे पानी दे विच जहर, कीता गुरा नाल तू वैर। कलगी धर दियां पाईए बातां, जिन्हें दे पुत्रां दियां दातां, देश चो कढ़ियां नेरियां रातां, महंगे मुल लियां प्रभातां। सिंगा जे चलिया चमकौर, उथे सुते नी दो पौर, सुनियो सिंगा जे चलिया चमकौर, उत्ते सुते नी दो पौर, धरती चुम्मी करके गौर, तेरी जिंदगी जाऊ सौर। सिंगा जे चलिया माछी वाड़े, उत्ते आखी कर कर हाड़े, तेरे फुट ने बाग उजाड़े, तेरे बाज बाज ना मुकन पवाड़े। सिखा जे चलिया सरहंद, उत्ते लेटे नी दो चंद। फिर बिनती, सिंगा जे चलिया सरहंद, उत्ते उसरी खूनी कंध, उस विच लेटे ने दो चंद, कलगी धर दे ने फरजंद, दर्शन पा के करी आनंद। कलगी धर दियां पाईए बातां, जिन्हें दे पुत्रां दियां दातां, देश चो कढ़ियां नेरियां रातां, महंगे मुल लियां प्रभातां। उस धन गुरु गोबिंद सिंह बादशाह दरवेश सतगुरु, मोह ममता तो उपर उठे सतगुरु, उन्हां दे लाला नूं आपां याद कीता है। पर उन्हां दे मन की अडोलता, ना आरंभ च किया मन का सुभा है, जे शरीर वल झुकेगा वासना भी हो जाएगा, माया वल झुकेगा माया भी हो जाएगा, जे अडोल परमात्मा नाल जुड़ जाएगा ते अडोलता भी चला जाएगा। इनियां को बेनतियां अज प्रवान करियो साध संगत जी, कल का दिन होर है कि धन धन बाबा फतेह सिंह जी उन्हां दा जन्म दिहाड़ा है। आप समूह इलाके की संगत की यह इच्छा भी सी जी, वो दिहाड़ा उस तरह प्रेम श्रद्धा नाल मनाया जाए। कल नूं आप जी दे दर्शन करांगे, जिहड़े देश विदेश विच वी सिंघ सुन रहे आ जी, अज हुण सहज पाठां दे भोग पाए जाणगे। साडे अति सन्मानयोग सिंघ साहिब ज्ञानी जसविंदर सिंह जी, साबका हैड ग्रंथी श्री दरबार साहिब अमृतसर, और हैड ग्रंथी इत्थे गुरद्वारा फतेहगढ़ साहिब, जिन्हां बहुत लम्मा सेवा आप संगतां नाल कीती, इत्थों दे हैड ग्रंथी साहिब ज्ञानी अतर सिंह जी, भाई जमेर सिंह, सारे गुरसिख, तुहाडा सब दा बहुत बहुत धन्नवाद जी। आओ हुण बेनती है कि नौवें पातशाह जी दे जिहड़े श्लोक ने उहनां दा पाठ होवेगा, उस तों बाद आनंद साहिब पढ़ के अरदास कीती जाएगी, ते अगला सहज पाठ इत्थे प्रारंभ किया जाएगा जी। होइयां बहुत बहुत भुल्लां साध संगत जी, बख्श देनियां। वाहिगुरु जी का खालसा।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਆ